एक और वेट कर लीजिए, इसका सेंटर भी स्टार्ट होते ही फिर आप वेट कर लीजिएगा। यस अच्छी जी, हां नाउ यू कैन स्टार्ट। नो यस अच्छी प्लीज स्टार्ट। या गुड आफ्टरनून हेलो आई एम ऑडिबल। यस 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 Okay. Afternoon, one and all. Thank you for joining us today. I'm Sakshi Singh, a research scholar at Secretary of Education, BHU. I'll be your host for this session. And on the third day of workshop, we will cover descriptive statistics, reliability test, and normality test. For this session, we have Dr. Ghanshyam Sahu, sir. Sir is from College of Teacher Education, Orissa. And now I would like to welcome for today's speaker. And before inviting sir, I want to give a brief introduction of sir, and it will be my pleasure to introduce our esteemed speaker. Your voice is breaking. Your voice is not coming properly, Shakti. Okay, Shakti, no problem. Please go ahead. No issue. Yes, this is a network issue. Okay. And for competence, sir has expertise in data analysis using SPSS, and sir is also expert in artificial intelligence in research. And also work with many research projects. So now I would like to invite our speaker, sir, to share in descriptive statistics, reliability test, and normality test. And sir, we are fortunate to have you with us, as your expertise experience will undoubtedly enrich our understanding. Welcome you, sir. Over to you, sir. Thank you, Sakshi. Thank you, Vikas, and all the participants, Indian Research Scholar Association, for inviting me and giving me this opportunity to share my experience here. So, as scheduled earlier, today we'll have a session on descriptive statistics and the normality test. The reliability test will take later on in second class, because that is very, linking with your correlation and other things. So in today class, we'll link the corely dealing with the descriptive statistics and the normality test. Now I'm sharing the screen. Okay.
Okay, screen is visible to you? Yes, sir, it's visible, but it's not full screen, sir. Now it is visible? Yes, sir, it is visible. The full screen is done now. So I am Yes, sir, yes, sir.
want to correlate the number of number of childbirth in Uttar Pradesh and snowfall rate in Kashmir. And we have a correlation. As you have the data, you definitely get some sorts of correlation. Say, for example, the correlation value, say, for example, 0.75. So based on that, can you say that the number of children took birth in Uttar Pradesh is highly correlated with the snowfall rate in Jammu Kashmir? That is happening today. Because unless and until we'll not sure about your data pattern, your distribution of the data, you cannot go further, and even you'll get some sorts of findings, you'll get some result. The result will have no meaning. And most of the cases it is happening. Students collect the data, they run it. When the data run it, it will get a diversified range of the result. As a result, the policy recommendation, which is primary objective of your doctorate and postdoctoral thesis, have less implications in action to take corrective measures and the policy recommendations. So that's why. Sir, you are presenting first slide, sir, because slides are not moving, sir. No. I'm in the first slides. So commonly used the descriptive statistics is that there are many, whenever you're considering the central tendency, mean, median, or the mode, or in your respective description, starting from the range, your quartile deviation, average deviations, standard deviations, so many central tendency and dispersions, the statistics are there. But whenever we're talking about the data analysis of your thesis or an article with respect to SPSS, I have enlisted the commonly used the descriptive statistics. You'll mostly mean in dispersions, mean, maximum, your standard deviation as mean and max is also represent your, the difference is the range, standard deviations and the standard error, any distribution you get the skewness and the kurtosis. And in normality test, what you'll get? In two way you can have the normality test. One is the numerical normality test, another is your graphical representation of your normality test. In numerical or normality test, as you well aware about the key skewness or the kurtosis or the Kolmogorov-Schnitzler test or the Sipari-Williams. In today's session, I'll
studies that we have conducted on the MGNRGS. You know, that is the India largest employment scheme. And we run the data of 80,000 and we found that there are 167 data there which are not useful for this further study. So how do you identify those 167 data? Unless and until, because you manually, it is very difficult with which data is not reliable for your analysis. As you know that because the sampling error will be there. So as a result of which, how to identify the outlier in SPSS while calculating your descriptive statistics so that you're able to eliminate those data and will get most appropriate result. Second things that we'll today dealing about, how to rectify those erroneous data and missing data. Definitely there will be some erroneous data, how to rectify those data. And if it is, you know, if there are erroneous data, whether the data should be dropped and whether it should be replaced with an appropriate data so that it will not affect your overall result. Third is compare the result before and after the cleaning data. I'll show you just what this today we are following. Just without considering the quality of the data, we process the all inferential, all descriptive statistics. I'll show you before cleaning the data, what is the situations, and after cleaning the data, how to use the situation, and tell you how to use the log frame and standardized data whenever there is some data error in your data sets. And so I take an example. Say for example, it recently you have conducted a market study. The Reliance Jio maintain a customer database that includes, among other things, information and how much is customer. As you know that new tariff plan has been introduced by Reliance Jio. Then how do you, based on the database, Reliance is providing, say for example, various type of tariff plan or various type of telecom services or telecom uses to the customer. So how do you know that each customer spends some sorts of money? Definitely, whether in long distance where there will be STD call or toll free numbers, equipment services, equipment rentals, or calling cards or wireless services of the last month, for example. So how we can use the descriptive statistics to study the consumer spending to determine which service are more profitable? Suppose Reliance Jio want to know from the out of his various services that which type of services is more profitable, so that the maximum investment will be there, appropriate customer services can be accustomed, and the growth of the industries can be. So I'll take data of telecom services of the Jio. So I'm closing here of this PPT and I'm shifting to your directly going to your SPSS. So are you getting points? Yes. Okay. Screen is visible? Yes. Yes, SPSS city. Yes, visible. Yes, it is visible. Okay. So I have lots of data here. Various customer, which region, whether east, west, north, south, how many years they observe, customer database I have, their income. Just want to know that how it can be identified which sector is. The screen Pardon? Is not visible. Screen is not visible. Earlier it was visible, now it's not visible. It is not visible, sir. Okay. Now it is visible? Yes. Yes, sir. Yes, sir. Now it is visible. What we'll do,
try to participate in the works of, it should not be in unidimensional. So I have the data. Say, for example, I'm using the descriptive statistics. I'll take many data there, but I'll take the example of 4 or 5. And you know that you must be well aware about the using, how to use, import the data from the Excel, or from the your any other file, database file, DBMS, or we're talking about the text file. So once you have imported your data, and you know about the, you must be aware about in your previous session about the data view and the variable view. So if I want to calculate my descriptive statistics, I'll go to analyze, go to descriptive statistics and descriptives, and I'll identify, I'll import the data of require dependent variable. And say, for example, I'll take mean, standard deviation, minimum, maximum, the standard process, standard descriptive statistics, and I'll run the statistics. So from, can you tell me what will be interpretation, where is the error, and whether I should proceed with this type of this data? I think this screen is visible to all. Yes, sir. So tell me whether I have the data, the output data is there. I got N is the number of the customer here, minimum, I got the maximum, I got the mean value, I got the standard deviation. Can anyone tell me whether the data is appropriate or whether I should proceed with this type of data for the inferential statistics? Sir, that particular slide, I think it's not visible. You are showing some analysis, data analysis, sir. It's not visible, I think. We can see only the input data, I think. Okay, sorry. Okay, let me... Okay, I have proceed. Okay. Now it is visible? Yes. Okay, so tell me, you got the mean, maximum, minimum, you got the mean value, you got the standard deviation. Can anyone tell me whether this is appropriate to proceed further for this data analysis? Whether can I use this, by using this data, can I go for the correlations? Can I go for your t-test? Can I go for the other parametric test? Because this is the foundation. So descriptive statistics tell you that whenever we are generating the data, we'll take directly the output, mean, median, mean or standard deviation, most of the time the mean and standard deviation, and start analyzing and putting in your research article. Sir, isko please ek bar phir se karke dikha dijiye sir. Acha, theek hai, ek bar phir karke dikha do to. Haan. Okay. Yes, sir. Just go to your analyze, then go to descriptive statistics, then screen is visible, right? Yes, the screen is visible. You'll go to descriptives, the second option, and I will, based on my requirement, because I have the many data, so I just want to know the few descriptive statistics, that whether which type of services is more profitable for the Reliance Jio, and then go to the option, and you have the fixed, or you can say that the default descriptive statistic, your mean, your standard deviation, minimum and maximum. Display order keep as it is, and then you'll go to continue and click on the OK. And from that, you'll get, sorry, you'll get this table. The screen is not visible, sir.
Now you will get this table. Are you getting my point? Yes, sir. Okay. So tell me, I got the mean value here. I got the minimum maximum here. I got the standard deviation is here. Then how to interpret this data? So can whether it will be easy for me to interpret this data by using this mean and standard deviation? Because these are common. Try to participate so that you can identify the error. Where is the error is there? Because I got the mean, everything is there. And you'll find the mean, very close mean value are there. But you'll find the standard deviation is also varies from the 10 to 19, whereas mean varies from the 11 to around 14. So the data set is okay, or it is required some intervention, or it requires some modification or identification of the error. Why? Sir, I think mean is much higher. Yeah. What? Mean is? Mean and standard deviation are closely. Standard deviation is 10, whereas mean is 11.5, somewhere around 12. Oh. See, as you know, sir, that I think mean is very high. Mean is? I don't know. The value is much deviating, and standard deviation is much higher, it seems. As you know that, the profitability you know about, the must have the higher mean should be there. What is the higher mean? The 14.21, correct? The 14.21 is the higher mean, right? But whenever we are talking about these mean values, you'll find that the standard deviation is very high. So there are variation in the data. That means this customer spending is, you cannot reliable, you can rely on the customer spending. It is one way. Real problem is not in the mean and SD. Real problem here in your minimum value. You know that only it is very, there are out of 1,000 data, the minimum varies from 0 to the maximum, it may go for 173. But when one person is not accessible one type of services, suppose maan lo ki aapka jo 5 services hai, kuch log kuch services ko use nahi kar rahe. Agar still you consider 1000 ko data ko aap maan ke chalenge ki 1000 data is applicable for the all the services. So it will be unjust for the data. It will be an injustice to your analysis. So how do you identify that again? As you know that the process that we are following today, the graphical representation will tell you, will give you a more holistic picture about this error. So let me run. Excuse me, I have a question, sir. Yes. So can you please interpret, suppose for this toll free last month, the mean is 13.27. So can you interpret this? I'm not getting how to interpret this. Yeah. No, interpretation will be there whenever we are talking about the based on your objective that whether which services is profitable. So from here, you can say that the profitability of the equipment last month, suppose 5 services are there from the Reliance Jio. So this will be more profitable. So based on that, you should be invest more on that. So interpretation will be there. There is profitability. The out of the 5 services extending by the Jio to various customers, the equipment services about, say for example, equipment services mean Jio fiber, Jio about the Jio other devices, Jio fi, these services considered will be more profitable. But problem that is means, there. Higher the mean, it is higher, better. Yes, definitely higher profitability. It is, but when we are talking about that without considering the standard deviation and without considering the other the minimum and minimum maximum values, we cannot take a decision from this
data, I cannot take any decisions because it will not give me any type of informations based on which I can take any decisions. Why? As you show that how to interpret, I'll tell you from this data that I cannot take any interpretations, because if I interpret this data, I will mislead my research outcome. I'll tell you why. So let me go to your, again, the data. And you know that there are two processes that you have discussed. One is data representation, another graphical representations. Okay, so I'll take you through the graph, your data to your data, and I'll show you how this representation is misleading. Just go to your analysis, go to your explore. I'll go to the explore. I'll go to your, sorry. I'll go to same things. I'll go. Okay. Here I'll take the cortices. I'll tell around the skewness. Screen is visible? Yes, sir. And I just continue it. Okay. It is not showing the function, sir. Functions are not visible, sir. Okay. Well, it's better to share the entire screen. Okay. Right. Now it is visible. Yes, sir. Yes, sir. Now it is visible. Yes, sir. Okay. Yes, sir. Then I'll move to analyzer, descriptive. Say, for example, explore. I will say long distance. I'll go to dependent variable. I'll go to the statistics. I'll click on the outlier. Okay. Then I'll go to the plot. Then I'll deactivate the descriptive. I'll activate the histogram. And I will check your normality plot of the test. Then I'll run the continue and okay. I'll tell you how to interpret this table, but as I already told you that I cannot take any decision out of it. Why? Because this is the reason why I cannot take any decisions. So this is long distance graph, you can say the histogram. So if I draw a normal probability curve, I will make a double click on it. Then I'll go to your draw the distribution curve and I'll check here. You'll got the normal probability curve will be by default there. Close this window and you'll get the curve here. Close this window and from here you'll get the normality curve. So this curve tell you that your data is not normally distributed. So you have to understand whether my data is normally distributed or not. This is one services. Then I'll go to the second and this is your histogram. Then the QQ plot, the quantile plot tell you that whether the data are linearly distributed or not. Your observed value and your expected value. Your observed and expected value should be in linear way. That means whatever expecting and your actual value, if it is not fall in a straight line, that means your data is not normally distributed. That means that's why you'll find a very skewed and very, you can say that the curvilinear type of curve. Then you'll go to the this, see how many outlier are there. So many outlier are there. These tell you, the box plot tell you, as you know that this is the your median, this is the first quartile, this is the third quartile, this is the minimum value and this is the maximum value. Sorry, this is the minimum value, this is the maximum value. So the star mark, it represents the
the serial number of your database. Serial number 200, serial number 5352, serial number 326, 929, 756, these are the outlier. Fast services. Secondly, the histogram C. I'll follow the same process and you'll see the histogram and see the curve. Sir, screen is not visible. Screen is not visible. No, sir, it's visible. It is visible. Visible, sir. Must be visible. So see, sir, this is not visible to me. I think, this is your network problem. So please check your network. So you'll find, see, this is also the normality curve. You will find normality curve. And I close this. So can you say that with this quality of data, can I take any decisions? I cannot take any type of decisions from this database. So it is very difficult. Even there are possibilities of interpreting these things in a most appropriate way. You cannot take any decisions out of this database. This all services you'll find. See, this is the QQ plot. You can find the, what is the QQ plot. You will find this is another, the five type of services that you have run. So you'll get the separate data, separate type of graph for each plots. So it is very difficult to take any type of decision as someone is asking about, sir, how to interpret the data. So it is, we are in hurried, always the students and even we are in hurried that how, after getting the data, how we should proceed immediately to the data interpretations. So then you must have asked me about, sir, if this is the problem, I have collected the data. Already maine to data collect kar diya. Uska solutions kya hai? Solution bhi to batana chahiye na. To isi ke liye kya karna chahiye? Aapko jo major problem, jo minimum ka jo problem tha, isi liye hume kya karna padega? We have to consider those area in very systematic way. So what you'll do? I'm switching this window because of the, I'm unable to continuing. Someone is asking. So is there any doubt with respect to this? Let me know, then we'll proceed further. So have you, so you must have gone through the output. So can you tell that this is a normally distributed data? No, sir, it's not normally distributed. So how we can interpret that? Even mean value is there, your standard deviation is there, and most of the time we students and even good researcher are also there, they're hurried into the interpretation. As a result, the research outcome is always misleading. Suppose गन्ने का जूस आपको पीना है, गन्ने का जूस से अगर करेला भी अगर इनपुट में डालोगे तो करेला का जूस निकलेगा. सो कैन यू से दैट इफ गन्ने का जूस में अगर जो भी आपका जूस निकलेगा तो हम उसे गन्ने का जूस मान लेते हैं, क्योंकि क्वालिटी ऑफ द डाटा के ऊपर हम नहीं ध्यान दे रहे हैं. आई टेल यू इवन PhD awarded thesis have made certain blunder mistakes because of the quality of data they have not collected. So this normality test, or we can say that these descriptive statistics, will tell you that whether you proceed further for the inferential statistics or not. So till now, इतना तक आपको समझ में आ गया तो कि नहीं? Yes, sir. इस इतना तक समझ में आ गया? Yes, sir. Now I'll tell you, I'll show you how to eliminate those error, and I'll tell you previous वाला जो है हम एक देखेंगे बोल रहा था आपको, अभी डाटा को क्लीन करके देखते हैं, अभी डाटा को क्लीन करके देखते हैं, उसके बाद हम सेपरेट हिस्टोग्राम करेंगे. तो देखते हैं कि उसका
क्या रिजल्ट आएगा. सो लेट गो थ्रू योर नेक्स्ट स्लाइड. So here what you'll do, ये जो जीरो जीरो वाला फिगर है आपका जो आपको दिखा रहा था मैं, उस जीरो जीरो जो है मिनिमम वैल्यू जिसमें कुछ उनका कुछ रोल ही नहीं है, पहले उसे हमें एलिमिनेट करना पड़ेगा. हाउ डू एलिमिनेट दैट, हाउ डू एलिमिनेट दैट, स्क्रीन इज विजिबल, गो टू योर, हेलो जी सर, विजिबल विजिबल हो रहा है ना? Yes, sir. Yeah, it's visible. Sir, I'm just showing capital G. Kya? Sir, I just want sir, to ask. Sir, screen visible नहीं है sir. Visible नहीं हो रहा है. Visible है. Sir, I want to ask why the data is 000 retirement 00. नहीं ये आपका सिर्फ data दिखा है मैम, उसमें बहुत सारे data है. मैं आपको बस जितना भी बोल रहा हूँ ये सब जो है आपको पांच सर्विसेज के ऊपर मैं बता रहा हूं. ये सब जस्ट इट इज अ बिग डेटाबेस. तो मैं जो आपका पांच आपके जो डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स का जो एप्लीकेबल के हिसाब से मैं आपको बता रहा हूं. तो ये आपका स्क्रीन हो रहा है. तो अभी हम क्या करेंगे, अभी अभी जो हमारा नेक्स्ट स्टेप होगा कि हम जो जीरो जीरो हमें चाहिए कि जो लोग सर्विसेस यूज कर रहे हैं सिर्फ उनका डाटा को हम लेकर हम क्या करेंगे उसको प्रोसेस करेंगे. इसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको, इसके लिए आपको जाना पड़ेगा ट्रांसफॉर्म को जाना पड़ेगा, रिकॉर्ड इनटू सेम वेरिएबल को जाना पड़ेगा. उसके बाद जो आपका सर जो पांच आपका जो है वेरिएबल उसे सिलेक्ट कीजिए, ओल्ड एंड न्यू वैल्यू को कीजिए. सुन आपको विजिबल हो रहा है ना? यस सर. जो नहीं हो रहा है सर, प्रोसेस विजिबल नहीं हो रहा है जी सर. बिल्कुल नहीं हो रहा है कि आपका प्रोसेस बिल्कुल. सो प्रोसेस ओनली द डाटा व्यू इज विजिबल बट द फंक्शंस आर नॉट विजिबल दैट यू आर परफॉर्मिंग. कर्सर इज मूविंग बट फंक्शंस आर नॉट अवेलेबल. ओह व्हाट प्रॉब्लम इज देयर, कैसे तो आना चाहिए उसका वेरिएबल. अच्छा अभी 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 शो कर रहा है ट्रांसफॉर्म? यस सर. रिकॉर्ड इनटू सेम वेरिएबल? यस सर. देन यू सिलेक्ट दोस डेटा ट्रांसपोज इट टू वेरिएबल. नॉट विजिबल सर. सर आफ्टर सेलेक्टिंग, सर आफ्टर सेलेक्टिंग द कमांड दिस इज द विंडो इज नॉट विजिबल. व्हाट प्रॉब्लम इज देयर सर? हैव यू शेयर्ड द फुल स्क्रीन? हाँ, I have taken the full screen. What problem are there? Okay, so I'll do one thing. Can anyone share? I'm sharing the data. Can anyone run and share this? Vikas, are you there? Yes, sir. I'm sending the data. I'm sending the data. Please run and share the screen so that it will be easy for them to understand. Okay, sir. Okay. Do you have the spaces, right? Yes, sir. I have. Okay, I'm. Data. Okay, I'm sharing in your WhatsApp group or in your WhatsApp. Just download and just run so that the process will be visible to everyone. I think there is some problem in sharing from my end. Anyone, if anyone, I'm sharing also in a group. You cannot. You can share with anyone who can share. Yes, sir. So, आपका इतना दूर तक जो समझ आपको उसमें जो इसमें तक कितना किसका डाउट है तो आप पूछ लीजिए.
उस रनिंग में कमांड रन में कुछ डाउट है तो कैसे जो क्यू क्यू प्लॉट जनरेट करने का या फिर आपका जो हिस्टोग्राम जनरेट करने का या फिर जो बॉक्स प्लॉट जनरेट करने का इस तरह तक आपको आ जाएगा तो बताइए सर ये जो आप प्लॉट किए तो हम तो जो पहला वाला आपने हिस्टोग्राम का वो ग्राफ दिखाया इजीली वी कैन अंडरस्टैंड बाय लुकिंग एट दैट ओनली वेदर इट्स गोइंग टू बी नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड और नॉट बिकॉज़ एक बहुत पीक था बाकी तो फिर व्हाई आर वी गोइंग फॉर दिस क्यूक्यू प्लॉट एंड बिकॉज़ वी हैव नेवर हर्ड आई हैव नेवर हर्ड दिस वर्ड क्यूक्यू प्लॉट ऑल्सो बॉक्स समटाइम आई हैव हर्ड सो व्हाई वी आर गोइंग फॉर दिस बाय लुकिंग सर दी यूज ऑफ हिस्टोग्राम एंड यूज ऑफ योर क्यूक्यू प्लॉट इज टू डिफरेंट थिंग सी Everything with data, see, whenever we are collecting the data, the expected trend, the actual trend is different, your expected trend is different. What is expected trend? I told you, see, for example, hum, agar students ka attendance achha aa raha hai, maan lo students ka attendance achha aa raha hai, to we assume that utka performance bhi exam mein achha hoga. Yes or no? His performance will be also be good in exam. सेकेंड थिंग और एक एग्जाम्पल लेते हैं मान लो एक एक्सेसिव यूज ऑफ मोबाइल यूज कर रहा है लॉन्ग आवर सो वी एज्यूम दैट द एंजाइटी एंड अदर जो है स्ट्रेस विल बी एक्सपेक्टेड टू बी हायर डेटा का सेम ट्रेंड है डेटा का सेम ट्रेंड क्या होगा मान लो जो डेटा है कुछ डेटा अगर उसका लीनियर रिलेशनशिप है तो उसका जो एक्सपेक्टेड जो है मान लो आपका जो एक वेरिएबल का 30% बढ़ गया मान लो रिलायंस का जो मान लो टैरिफ अगर रिलायंस 10% बढ़ गया तो प्रॉफिटेबल भी 10 से ज्यादा परसेंट बढ़ना चाहिए यस नो सो दिस इज योर एक्सपेक्टेड बट व्हाट ओरिजिनली हैपनिंग देयर मान लो टैरिफ तो 10% बढ़ गया लेकिन आपका कस्टमर कम गए तो मे बी योर प्रॉफिटेबल मे बी 7%, 6%, 5% That's why your QQ plot is important to understand whether data जो trend में आपको दिखा रहा है वो actual उसका उसका trend सही है या उसका गलत है No doubt histogram will tell you that it will tell you about your distribution of the data but QQ plot trend will tell you it by using the descriptive statistics when we'll plotting it your kurtosis and skewness It will help you to understand whether it is going in an appropriate direction or the not. Are you getting my point? So, इसीलिए आपको normally data distributions को नहीं देख के आप कभी भी किसी table को अपना immediately interpretation मत कीजिए क्योंकि interpretations different होगा उसका interpretation process will be different. So, इसीलिए हमको बहुत carefully you have to analyze your data and interpret your table analyze your table and interpret your data findings so normal distribution plot aap must kijiye qq plot or normal distribution plot I'm telling even aapka jo kehna hai ki agar sara agar normal distribution agar hum kar rahe hain plot kar rahe hain to qq plot ki zarurat nahi see the process will be different kyunki tino ka kaam hai ki normally distribution ko appropriately सही तरह से रिप्रेजेंट करना अगर नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन में आपको पता चल रहा है तो नो नीड टू जनरेट योर क्यूक्यू प्लॉट नो नीड टू गो फॉर योर व्हाट योर बॉक्स प्लॉट बट व्हेन यू आइडेंटिफाई द आउटलेयर आउटलेयर अगर आपको रिमूव करना है तो आपको बॉक्स प्लॉट करना ही पड़ेगा क्योंकि नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन क्रॉप आपको नहीं बताएगा कि इसमें आपको अगर 1000 डाटा है किस डाटा में आपका एरर है तो इसीलिए आपको बॉक्स प्लॉट जरूरी है तो अगर नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशंस है या फिर क्यूक्यू प्लॉट है और या फिर आपको जो बॉक्स प्लॉट है तीनों का काम है कि नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशंस डाटा को देखना कि वो सही डिस्ट्रीब्यूशन हुआ है या नहीं तो दिस प्रोसेस थ्री प्रोसेस आर एप्लीकेबल कुछ लोग नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन यूज करते हैं कुछ कुछ क्यूक्यू प्लॉट यूज करते हैं तो ये आपका अभी रिसेंटली जो नीट का जो एग्जाम हुआ है जो IIT मद्रास को दिया गया था कि नीट का जो रिजल्ट है उसे रिप्रेजेंट कीजिए तो वो दोनों दिखाई एक देखा गया डिस्ट्रीब्यूशन क्रॉप अराउंड विद द क्यूक्यू प्लॉट क्योंकि क्यूक्यू प्लॉट जो जो 2017 का था 18 का था और 19 का था उसका डेटा को वो कंपेयर किए कि प्रीवियस जो ट्रेंड था सेम ट्रेंड है या अलग है डिस्ट्रीब्यूशन तो आपका आ जाएगा कि नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है लेकिन उसका जो ट्रेंड था प्रीवियसली ईयर मान लो हम 10 साल का एक आइटम में दिखा दिए
तो अगर 10 साल का ट्रेंड अलग दिखाएगा तो क्यूक्यू प्लॉट आपको अलग दिखाएगा, एक ट्रेंड विल बी डिफर। सो दैट आपको दिखाएगा नहीं पिछले साल का 164 मार्क था एवरेज, इस साल का 68 हो गया, तो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन में वो आ जाएगा। लेकिन जो 3-4 साल का अगर आप एक साल में आपका अगर मीन वैल्यू को कैलकुलेशन कर रहे हो तो उसमें आपका क्यूक्यू प्लॉट इज द राइट मैकेनिज्म और राइट ग्राफिकल वे टू रिप्रेजेंट योर डिस्ट्रीब्यूशन डाटा। आर यू गेटिंग माय पॉइंट? सो बट इसका हमें क्या बेनिफिट है? उसमें बेनिफिट ये है शेयर इंफॉर्मेशन। ओके सो प्रॉब्लम इज देयर, सपोज द प्राइमरी बेनिफिट इज देयर, यू आर एबल टू वन वे यू आर एबल टू आइडेंटिफाई वेदर द ट्रेंड इज एप्रोप्रिएट और नॉट, सेकेंड थिंग इज वेदर डाटा इज नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड और नॉट, एंड थर्ड थिंग टू आइडेंटिफाई द आउटलियर। दीज थ्री प्लॉट्स और थ्री ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन हैव द डिफरेंट ऑब्जेक्टिव। The normal distribution will tell you whether data are normally distributed or not. Your QQ plot will tell you whether the trend of the data has been appropriately in linear way it is distributed or not. The third thing is that your box plot will only identify the outlier. So all three mechanisms, three graphical way to represent the data tell about the normal distributions of the normal distribution of data set. But when you combine all three graphical plots, your data quality will be improved more. So the QQ plot is like your, what you call, the antibiotic. Whenever, no doubt, if you have the fever, you have to go for the paracetamol. But paracetamol, the effectiveness of paracetamol will be more when we combine you the antibiotic. So all these three will combining together will work to make the data quality more effective. You'll get much more quality of data when we have these three graphical representations. Are you getting my point? Because have you got your data set? Yes, sir. Please share the data window. Okay. So that it will be easier for them. Just run process. I'll tell you the process and just run that so that once again they will have a very fair idea from the very beginning. Because see normally jo bhi hum na डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक को अगर एक्सक्लूड कर देंगे रिसर्च से तो आपका इन्फ्रेंशियल स्टैटिस्टिक का कुछ यूज ही नहीं है, क्योंकि ये क्वालिटी डाटा ही आपको बताएगा कि आपका इन्फ्रेंशियल स्टैटिस्टिक में आपका डाटा फीड है या नहीं। It should be, whenever such type of workshop should be there, you should be ready with your SPSS application so that the data could have been shared with you and you could run at your own machine so that your hands-on exercise would be more better. So that's why it will be more the method should be more demonstrative rather than this interactive mode of presentation, because unless and until now you will not practice it, it is very difficult to understand. So that aapko pata chalega ki kahan par, wherever, where is the error, how to rectify those error. So outlier aapko dikh jata ki this is the outlier. Say for example, it will tell you the 567 is outlier is there. So you could have referred to your database and see whether in 567 there is a really an outlier is there or not. Getting my point? So that is the main primary reasons. Because yes sir, I'm trying sir, but I'm also facing some problem in sharing because yes. I think due to some technical glitch I'm unable to sharing in both the screen. Even I'm sharing the full screen and the entire window, it is not coming. I think there must be some technical glitch or maybe due to some
sir, what say the network issue, it may not be transmitting appropriately. Could any other one who have the laptop and can share the screen so that you can share you the data? आपके से कोई डेटा शेयर कर सकता है क्या? Anyone from this from the participant? Hello. Sir, whether you will provide the data or we have to share our own data? Many share. I'm sharing the data. See. Because the database has been designed in such a way that you'll get the practice. Okay, so if data is not appropriately there, so the data has been designed for the training purpose, because the database are from the SPSS. So this data for the training purpose that you have designed. Okay, so I'll share the data. मैं send कर रहा हूँ आपको sir. हाँ, आप text कर दीजिए विकास को ताकि वो data आपको send कर सके. आप उस data को ही share कीजिए. आपके डेटा में कर सकते हैं, ऐसा कोई नहीं, लेकिन जो ट्रेनिंग का जो अगर आपका डाटा इस हिसाब से नहीं आया होगा तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगा, क्योंकि वो बिफोर आफ्टर वाला दिखाना आपको डिफिकल्ट हो जाएगा. सर मेरा एक क्वेश्चन था. हाँ. जैसे टेस्ट ऑफ नॉर्मलिटी करते हैं हम लोग एनालाइज करके डिस्क्रिप्टिव स्टैटिक्स में, तो वहां पर एक कॉलम आता है टेस्ट ऑफ नॉर्मलिटी ऐसा करके, जिसमें शैपिरो ऐसा करके लिखा था सिग्निफिकेंस, तो उसका कोई वैल्यू नहीं रहता कैसा, जैसे 0-0 मेरा आया हुआ है. नहीं नहीं सुनिए, मैं आपको शेयर वो ना उसका एक सेपरेट जस्ट सी दिस इज द प्रोसेस. स्क्रीन इज विजिबल? नो सर. नॉट विजिबल? नॉट विजिबल. नाउ यस सर, विजिबल. सी दिस इज दी फॉर द पॉइंट टू बी नोटेड जो बोल रहा हूं मैं, आपका जो नहीं क्या उसका अगर डेटा को अगर दिखाओगे ना, उसका जो वैल्यू आएगा उसमें डिपेंड करता है जो स्क्यूनेस एंड कर्टोसिस का वैल्यू को लेकर कैलकुलेट किया जाता है. तो ये उसका है जो अभी रिसेंटली जो सिंगापुर की नयन टेक्नोलॉजिकल यूनिवर्सिटी के जो अपने आइडेंटिफाई, जो आप सही तो आप एक क्वेश्चन पूछे हो कि इस इज द प्रोसेस. अगर स्क्यूनेस एंड कर्टोसिस का जो सैंपल अगर लेस देन 50 रहेगा तो उसमें क्या रहता, जो आपका जो जेड वैल्यू जो रहता है उसमें आपका तो स्पेसिस में जेड वैल्यू नहीं देगा, ओनली आपका स्टाटा में जेड वैल्यू देगा. तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, आपको जेड वैल्यू को कैलकुलेट करना पड़ेगा. जेड वैल्यू कैसे कैलकुलेट करते हो आप जो स्टैंडर्ड डेविएशन लेते. नेहा जी डेटा ओपन हो रहा है आपके लैपटॉप में? हेलो. हाँ यस नेहा जी, डेटा ओपन हो रहा है आपके लैपटॉप? हाँ सर डेटा ओपन हो रहा है. अगर प्रेजेंटेशन में एक बार ट्राई करो, प्रेजेंट होता है या नहीं. हाँ हाँ शेयर कीजिए. लिसन है. सर ये विजिबल है? हाँ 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 विजिबल हो रहा है क्लियरली. ऐसा हो सर लिफ्ट हो गए.
नहीं नहीं आई एम हियर ओके ओके सो सर नेहा प्रेजेंट कर रही है हाँ ठीक है तो एक काम कीजिए आप से ये आपका डाटाबेस है आपका तो डाटाबेस में आपका ना ठीक है आपको पहला पता चल गया ना अभी आप नहीं एक बार नया जनरेट कर दीजिए क्योंकि प्री एंड पो आप पोस्ट आपको दिखाना में इजी होगा आप एनालिसिस को जाइए एनालाइज को जाइए ओके सर और हाँ। सर कुछ पार्टिसिपेंट्स मैसेज कर रहे हैं व्हाट्सएप में कि सर को कह दे प्लीज कुछ हिंदी में भी एक्सप्लेन कर दिया करें कुछ लोग हिंदी बेल्ट से अच्छा ठीक है लोग हिंदी मीडियम से हैं सर हिंदी मीडियम से हैं जी सर हिंदी मीडियम सर ठीक है तो मैं हिंदी में आपको समझ आप एनालाइज को जाइए डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स फिर आप जाइए एक्सप्लोर को जाइए अभी सब हटा दीजिए आप तो एक्सप्लोर को जाइए ठीक है उसमें नीचे आइए जो उसका जो डेटा में दिया ना आपको हाँ इस लॉन्ग डिस्टेंस से आपको सिलेक्ट कीजिए 1 2 3 वो नीचे वायरलेस तक जाइए नहीं उसको शिफ्ट करके एक एक करिए नहीं नीचे वाला हाँ सर विल यू टेल द होल नेम और वेरिएबल नेम व्हाट इज रिटन ओके इक्विपमेंट्स ओके आई हैव टू रिमूव वायरलेस सर्विसेज हाँ यू हैव टू रिमूव ओके देन इक्विपमेंट्स देन कॉलिंग कार्ड देन वायरलेस ओके देन गो टू स्टैटिस्टिक So what kind of variable we are using? These are continuous variables? Only these are continuous variables. These all are the continuous. Okay. See, from the symbol you can tell, you can say that whether say the जो है आपका नहीं वो nominal का separate symbol है जो आपका जो circle वगैरह है three circle वाला और फिर जो graph वाला जो है वो आपका जो bar guy वाला वो आपका ordinal scale का है और ये आपको interval scale में ही रहेगा continuous रहेगा ठीक है outlier कर दीजिए ओके कंटिन्यू कीजिए प्लॉट को जाइए हाँ उसमें ना हिस्टोग्राम करिए ऊपर उठा दीजिए हाँ नॉर्मली टेस्ट कीजिए ओके कंटिन्यू कीजिए ओके यस आ गया आपका ऊपर में जाइए पूरा जो आपका नॉर्मलिटी जो है नॉर्मल जो आपका हिस्टोग्राम है हाँ ये वाला ना हिस्टोग्राम में आप जिस भी हिस्टोग्राम में आप क्लिक कीजिए डबल क्लिक कीजिए उसमें अभी हमें ना ये अभी ये उसका कुछ जरूरत नहीं इंटरप्रिटेशन इज नो मीनिंग इंटरप्रिटेशन बाद में हो जाएगा क्योंकि अभी से इंटरप्रिटेशन करेंगे तो कोई उसका वैल्यू नहीं रहेगा हाँ उसमें एक जाइए हिस्टोग्राम को जो भी हिस्टोग्राम को उसमें डबल क्लिक कीजिए उसके ऊपर डबल क्लिक कीजिए उसमें डबल क्लिक हाँ डबल क्लिक कीजिए उसमें जो है ना प्रैक्टिस करना चाहते हो तो मैं डेटा आप लोगों को शेयर कर सकता हूँ हाँ लास्ट देखिए मेनू में लास्ट में है लास्ट मेनू में देखिए लास्ट जो उसमें हाँ यस उसको कीजिए अभी ये क्लिक करने से ना आपका नॉर्मल वो कर पा जाएगा हो गया आपका अभी क्लोज कर दीजिए ये विंडो को इसको क्लोज कीजिए इसको हाँ यस ये भी क्लोज कीजिए हो गया देखो आपका अभी ये नॉर्मल डाटा ये नॉर्मल जो है नॉर्मल कर्व आपका ड्रॉ हो गया तो सबको दिखना पड़ेगा आपको जितना भी डाटा है हमारे पास वी हैव द 5 वेरिएबल तो 5 वेरिएबल को आपको ये नॉर्मल टेस्ट करना ही पड़ेगा अगर सही तरीके से डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक को अगर यूज करना हम चाहते हैं क्यूक्यू प्लॉट को जाइए नीचे हाँ ये अलग बात हो गया ठीक है तो आपको समझ में आ गया तो किसी को अगर प्रॉब्लम इस इतना तक आपको समझ में आ गया है नहीं पहला के रन करना है उसके ऊपर जो आपका हिस्टोग्राम के ऊपर एक नॉर्मल कर्व ड्रॉ करना इतना तो आ गया सबको यस ओके देन अभी सेकंड प्रॉब्लम जो है जो अभी डिस्ट्रीब्यूशंस का जो एरर है हम अभी एरर फैक्टर को एलिमिनेट करेंगे इसके लिए आपको जाइए ट्रांसफॉर्म को जाइए ट्रांसफर गई हाँ रिकॉर्ड एज सेम वेरिएबल
ओके उस चार वेरिएबल को आप पांच वेरिएबल को सिलेक्ट कीजिए जो हम सिलेक्ट किए थे, नीचे चलिए, यस फ्रॉम लॉन्ग डिस्टेंस टू, यस कंट्रोल करके प्रेस करके रखिए, एक करके मत करिए, हम नहीं ऊपर वाला तीन कॉलिंग लॉन्ग नहीं पूरा पांचों को कीजिए ना, हाँ उसमें है ना, फिर वायरलेस और लॉन्ग को कीजिए, वायरलेस ये वाला सर, दिस वन, हाँ दिस वन एंड लॉन्ग डिस्टेंस, यस ओके। अभी जो क्या ओल्ड एंड न्यू वेरिएबल को कीजिए, न्यू वेरिएबल सर देयर आर टू लॉन्ग डिस्टेंस लास्ट मंथ एंड ओवर टेन, नहीं नहीं वो ठीक है, वो अलग वाला है, बस इतना ही, ओल्ड एंड न्यू वैल्यू कीजिए, ओल्ड एंड न्यू वैल्यू, उसमें ना एक वैल्यू है देखिए, उसमें जीरो डालिए, इसमें क्योंकि हमारा देखिए क्यों जीरो डाल रहा हूँ कौन बता पाएगा, व्हाट डू आई पुट जीरो किया, आप पहले में आपको जो जीरो वाला है, जो मिनिमम वैल्यू आपका जीरो आ रहा था, हमें क्या करना है उस डाटा जीरो को हटाना है, क्योंकि अगर मैं आपका उसका रेस्पोंडेंट नहीं हो और उसके ऊपर मैं टेस्ट करूं तो प्रॉब्लम होता है ना, मान लो किसी सर्विसेज को अवेलेबल कोई नहीं कर रहा है, तो उसके लिए हमें रिमूव करना पड़ेगा, जो अप्रोप्रिएट डाटा है बस उसी में काम करना, जीरो डालिए, उसमें जीरो डालिए, हाँ उसमें सिस्टम मिसिंग कीजिए, ऊपर जो वैल्यू है उसे सिस्टम मिसिंग कीजिए, सिस्टम मिसिंग ये जो न्यू वैल्यू में है, नहीं क्या, हाँ उसमें जीरो कीजिए ना, उसमें जीरो डालिए, उसमें जो न्यू वैल्यू में हाँ, और उसमें ऐड कीजिए, हाँ ये हो गया क्या कि हम सिस्टम को ये बता रहे हैं कि जितना भी जीरो है उस वैल्यू में आप उसे सिस्टम के हिसाब से आप असाइन कीजिए, हम अगर उसमें हम वैल्यू ऊपर डाल देंगे ना, मान लो उस ऊपर अगर दो डाल देंगे तो जीरो को दो ले जाएगा तो प्रॉब्लम होगा, तो इसमें जो होगा वो न्यू वैल्यू होने के बाद अब क्या करना है हमें, कंटिन्यू कीजिए और ओके कीजिए, कंटिन्यू कीजिए और ओके कीजिए, हो गया अभी जो है, हो गया अभी और एक बार एनालाइज को जाइए, एनालाइज हुए डिस्क्रिप्टिव ऑप्शन को जाइए, डिस्क्रिप्टिव ऑप्शन नीचे वाला, नीचे सेकंड ऑप्शन डिस्क्रिप्टिव, ऊपर डिस्क्रिप्टिव, यस डबल क्लिक, हाँ उसमें उस पांच वेरिएबल को सिलेक्ट किए, आपका अभी जो हो गया ना, अभी मीन वैल्यू में क्या डिफरेंस आ गया देखिए, क्या चेंजेस, वो जो है नहीं है तो मेजर जो था हमारा टू सर्विसेज दिखी, एक इक्विपमेंट सर्विसेज दिखी और एक वायरलेस लास्ट मंथ दिखी, ये दोनों को, क्योंकि बाकी का तीनों तो वो इंटरप्रेट में हम लास्ट में बताएंगे, ये दोनों था जो देखिए, अभी जो इक्विपमेंट सर्विसेज वाला था वो हायर मीन था, उसके साथ हायर क्या था, हायर उसका एसडीबी हायर था ना, स्टैंडर्ड डेविएशन हायर था या नहीं, या हायर था 19 समथिंग था, 19 था, अभी देखिए अभी 10 हो गया, अभी 10 हो गया, अभी 10 हो गया, अभी देखिए वायरलेस लास्ट मंथ भी है, हो गया उसमें अभी भी आपका जो है ना, अभी क्या है कि ये जो प्रॉब्लम हुआ, क्योंकि
अभी देखिए स्टैंडर्ड डेविएशन को, तीनों का स्टैंडर्ड डेविएशन को देखिए, हो गया। उसमें भी देखिए प्रॉब्लम फिर आ गया, क्या प्रॉब्लम आ गया कि जो वायरलेस सर्विसेज था वो अभी हायर मीन हो गया, लेकिन उसका देखिए स्टैंडर्ड डेविएशन भी हाई है, यस नो? यस नो? उसका मतलब ये है कि अभी तक हमारा प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ है, समझ में? क्योंकि अगर ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता तो पहले वाला भी जो था इक्विपमेंट भी हायर मीन था, हायर स्टैंडर्ड डेविएशन था, तो उसमें हम इंटरप्रेट कर लेते। अभी भी सेम प्रॉब्लम आ गया, एक सेकंड डाटा सेट में आ गया जो वायरलेस लास्ट मंथ में आ गया। तो अभी हम क्या करेंगे उसको जो ना, हम एक बार एक नए तरीके से फिर हम करेंगे। क्या करेंगे अभी? अभी उसको हम तीन चीज हमको बताया था कि डेटा में जब ये प्रकार इतना गड़बड़ी रहता है तो हम क्या बोले आपको कि उसको हम रिमूव करेंगे एक स्टैंडर्ड प्रोसेस के थ्रू। कैसे करेंगे? इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, आप जो डिस्क्रिप्टिव को जाइए, आप फिर एक बार डिस्क्रिप्टिव को जाइए, वो जो एनालाइज को जाइए, डिस्क्रिप्टिव को जाइए। अभी ना हम अभी जो ऑप्शन को क्लिक करते थे, अभी देखो एक ऑप्शन को क्लिक करते थे, अभी ना उस, नहीं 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 अभी ये पहले था ना, अभी उसको क्लोज कर दीजिए, क्लोज कर दीजिए। अभी हम क्या करेंगे, SPSS में एक ऑप्शन है, देखिए ये आपने वेदर ये ऑप्शन आप पहले यूज किया है या नहीं मुझे पता नहीं, नीचे टिक बॉक्स है, देखिए सेव स्टैंडर्डाइज वैल्यू एज वेरिएबल है नीचे, ये वाला, ये सुनो, उसका मतलब ये बोले कि जो रिमूवल करने के बाद हम चाहते हैं कि उसका स्टैंडर्ड वैल्यू आप लीजिए, हम बता रहे हैं कि उसका स्टैंडर्ड वैल्यू लीजिए। तो स्टैंडर्ड वैल्यू लेने के बाद क्या करें आप, उससे स्टैंडर्ड वैल्यू करने के बाद आप डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक में डायलॉग बॉक्स के बाद आप उस वेरिएबल को सिलेक्ट कर देना, सब वेरिएबल को अभी सेव एज स्टैंडर्ड वेरिएबल कीजिए और उसे ओके कीजिए, ओके कीजिए। अभी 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 उसको जाइए, थोड़ा ऑप्शन को जाइए, ऑप्शन को जाइए, हाँ अभी कर्टोसिस और इसको भी ऑन कीजिए, कर्टोसिस और स्क्यूनेस को भी ऑन कर दीजिए, अभी अभी कंटिन्यू कीजिए, हाँ अभी ओके ओके कर दीजिए। देखिए अभी जो हुआ स्टैंडर्ड वैल्यू जो ले गया, ये बोल रहा है कि जो वेरिएबल में अभी हम आइडेंटिफाई कर रहे हैं जो मीन स्टैटिस्टिक जो है, मीन स्टैटिस्टिक्स और मिनिमम मैक्सिमम जो है, अभी क्या कर रहे हैं जो एक्सेप्ट जो लॉन्ग टूल है, सॉरी लॉन्ग टूल जो फ्री सर्विसेस है उसका स्क्यूनेस एंड उसका जो कर्टोसिस है उसको देखिए कि अभी हम जो ले रहे हैं स्टिल उसका जो कर्टोसिस इज वेरी हाई, अभी जीरो होना चाहिए आपका ये जो हो, देखिए आपका ये जो हो स्क्यूनेस एंड कर्टोसिस का क्या आ गया आपका, कौन सा वैल्यू आप सिलेक्ट कीजिए, नहीं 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 आपको उस और एक बार जाइए एनालाइज को जाइए, वो हम स्टैंडर्डाइज शिफ्ट कर दिए ना, सॉरी स्टैंडर्डाइज को जाइए, और एक बार पूछ जाइए, हाँ नहीं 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 वो डिस्क्रिप्टिव को जाइए, हमें स्टेन स्टार्ट, हाँ अभी ये सब को डीएक्टिव रीसेट कर दीजिए, रीसेट कर दीजिए रीसेट कर दीजिए, इसमें रीसेट नहीं है, नीचे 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 रीसेट कर दीजिए, हाँ अभी चलिए हम स्टैंडर्ड वैल्यू सेव कर दिए, अभी देखो हाँ और नीचे चलिए थोड़ा स्लोली स्क्रोल कीजिए, अभी अब उसका एक स्टैंडर्ड डाटा सेट आ गया है, नीचे चलिए गो डाउन स्लोली और स्लो और डाउन, गो डाउन डाउन डाउन, यस गो डाउन, यस आपका आ गया, देखिए ये जो है आपका एक स्टैंडर्ड वैल्यू उसने सेट कर दिया, अभी उसे पांच को सिलेक्ट करिए, वन से लेकर फाइव वायरलेस तक, हो गया अभी ऑप्शन को क्लिक कीजिए, नहीं अभी नहीं अभी नहीं, वो स्टैंडर्ड तो हो गया ना, अरे उसे मत कीजिए क्योंकि स्टैंडर्ड तो हो गया ऑलरेडी, स्टैंडर्ड कर देने के बाद क्या ना आपका डाटाबेस में एक सेपरेट डाटा सेट ऑटोमेटिकली एड हो जाएगा, ऑप्शन को जाइए, हाँ वह अभी जो है हाँ कर्टोसिस क्यूनेस को ऑन कीजिए, अभी ओके कीजिए, अभी ओके कीजिए, यस अभी देखिए अभी जो प्रॉब्लम है कि अभी तक क्या आया कि आपका जो अभी जेड वैल्यू को आप थोड़ा देख लीजिए, आपका जो जेड सॉरी स्क्यूनेस कर्टोसिस का क्या होता है होना चाहिए आपको 00S 0H पॉसिबल होना चाहिए, स्टिल क्या है आपका
जो कर्टोसिस में एक प्रॉब्लम है जो वन आ गया। देखो लॉन्ग टूल फ्री जो है नहीं क्या, देखिए ये जो कर्टोसिस एंड क्यूनेस है क्योंकि उसे एक रेक्टिफाई कर देंगे तो बाद में वो मीन वैल्यू, अभी हमें अभी मीन वैल्यू को आप मत जाइए, अभी हम डाटा को ठीक करें। तो स्टील क्या हो रहा है आपका, क्यूनेस एंड कर्टोसिस जो है, कर्टोसिस में स्टील जा रही है प्रॉब्लम। देखिए 1.107 है, यस नो, आर यू गेटिंग माय पॉइंट? यस सर। हाँ, तो उसको हम क्या करना है, उसको भी हमें ठीक करना है उसका। तो उसमें क्या करेंगे आप जाइए ग्राफ को, जाइए ग्राफ, गो टू द ग्राफ सर। ग्राफ ऊपर है ना, ऊपर ग्राफ, ये जो एनालाइज के नेक्स्ट में, उसमें लीजेंड डायलॉग को जाइए, लीजेंड डायलॉग को जाइए, उसमें बॉक्स प्लॉट को भी जाइए, बॉक्स प्लॉट को, हो गया ऊपर वाला सिंपल वाला है ना? Yes. अच्छा, अभी जो सिंपल वाला ऊपर वाला है, अभी क्या करेंगे, जो समराइज एज सेपरेट वेरिएबल नीचे वाला है, देखो समराइज ग्रुप है, उसे नीचे वाला क्लिक कीजिए, उसके बाद डिफाइन कीजिए, हो गया अभी जो है डिफाइन है, हो गया आपका। नहीं अभी चलिए आप ऑप्शन को जाइए, वो क्या कि वो नीचे वाला, इसमें बॉक्स रिप्रेजेंट, अभी डाटा सेट का नीचे पूरा जाइए, पूरा नीचे नीचे जाइए, पूरा डाटा सेट में पूरा, यस जेड स्कोर को, जो जेड स्कोर है अभी, देखिए जेड जेड स्कोर, हाँ उसे आप सिलेक्ट कीजिए पांचों को, अभी बॉक्स रिप्रेजेंट को इनपुट कीजिए, हो गया। अभी क्या करना है हमें, उसका सेकेंड ऑप्शन को जाइए, सेकेंड एक्सक्लूड केसेस वेरिएबल बाय वेरिएबल अभी कीजिए, ओके कीजिए, कंटिन्यू कीजिए, अभी ना उसको ओके कीजिए। चलिए देखिए आपका जो है, जो टूल फ्री लास्ट जो था 1.17 था, 1.10 ऊपर को जाइए, ऊपर टेबल को, ऊपर टेबल को थोड़ा नीचे ऊपर जाइए, उस टेबल का, हाँ उस प्रीवियस वाला जो अभी जो जनरेट किए हैं, और थोड़ा ऊपर, यस यस यस, इसमें देखिए लॉक टूल फ्री जो है उसका कर्टोसिस थोड़ा ज्यादा है, हमें क्या करना, एस क्लोज एस उसे जीरो लाना चाहिए, तो एक से ज्यादा नहीं होना चाहिए वो, तो इसके लिए हमें क्या करना है, जो टूल लॉन्ग टूल फ्री जो है उसे जाइए, देखिए उसमें ब्लॉक बॉक्स प्लॉट में क्या है, बॉक्स प्लॉट में देखिए जो सेकेंड सेकेंड में बहुत फार रीचिंग एक है जो 567 नंबर सैंपल जो है, जो टूल फ्री लास्ट मंथ उसका आइदर डाटा एंट्री में एरर हुआ है, या फिर वो ऐसा फिगर दिया है जो कि आपके डाटा को फीड नहीं करता। तो हम क्या करेंगे, आपका डाटा को जाइए, हम चेक कर देंगे वो सही बात है या नहीं। चलिए डाटा को जाइए, जो डाटा हम शेयर कीजिए उसको डाटा को जाइए, और सीरियल नंबर 567 को जाइए। चलिए 567 को चलिए, टूल फ्री हम चलेंगे 567 को, चलिए नीचे नीचे पूरा स्क्रोल कीजिए 567 को, सीरियल नंबर 567 सैंपल को चलिए, को सिलेक्ट कीजिए, और टूल फ्री जो टूल मैन जो है इसमें देखिए, हाँ उसको सिलेक्ट कीजिए, या देखिए ये जो है डाटा ये 167 है, तो अभी क्या करेंगे, उसका डाटा को सिलेक्ट कीजिए, ऊपर जो टूल मैन डाटा नहीं क्या, उसका पूरा डाटा को सिलेक्ट कीजिए ऊपर से, मैं आपको बताता हूँ आप कैसे मैनुअली भी उसे, हाँ उसे ऊपर ऊपर नहीं, उसका नीचे के, क्योंकि मैं तो पूरा एक्सेल में नहीं आएगा, मैं अभी एक्सेल को जाकर उसको बताता हूँ। चलिए उसका ना एक सिर्फ ऊपर नहीं, सिर्फ सीरियल नंबर 1 से लास्ट तक सिलेक्ट कीजिए 1000 तक, वो टूलमैन वो वेरिएबल को छोड़ दीजिए, हाँ ऊपर हटा दीजिए, हाँ हाँ यस हो गया, और कंट्रोल एंड मार दीजिए ना, कंट्रोल शिफ्ट एंड एंड कर दीजिए, मतलब पेज डाउन कर दीजिए वो आ जाएगा, कंट्रोल शिफ्ट एंड एंड, सर फर्स्ट ब्लॉक लेके कंट्रोल शिफ्ट प्लस एंड, हाँ कंट्रोल शिफ्ट और एंड कर दीजिए, अरे उसे उसे हटाओ, एस्केप मारो, एस्केप मारो, एस्केप करो आप, उसे एस्केप करो, वैसे नहीं होगा, अरे एस्केप एस्केप करो, क्योंकि उसका डाटा चला गया ना,
एस्केप एस्केप मारो एस्केप की सर एस्केप से कुछ नहीं रिस्पोंड हो रहा है नीचे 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 क्लिक करो हाँ ओके ठीक है अभी से करो ऊपर से ऊपर ऊपर कर्सर रखो अभी कंट्रोल शिफ्ट और एंड करो कंट्रोल शिफ्ट एंड एक साथ अरे कैसे चला गया कैसे नहीं नहीं पूरा कंट्रोल एक ही पहले कंट्रोल दबाओ फिर शिफ्ट करो कंट्रोल शिफ्ट और एंड अरे कैसे कैसे हो गया ठीक है आप उसे आप आपके हिसाब से कीजिए आप उसे कब नीचे ड्रैग कर दीजिए पूरा आपको देखना पड़ेगा आपका जो डाटा दे रहा है वो सही है या नहीं उसे नीचे चला गया पूरा ऊपर कॉपी करो अभी तक कॉपी करो कॉपी एक्सेल को जाइए उसे पेस्ट कीजिए हो गया ना अभी जो नीचे है आप उसका एवरेज मीन का एवरेज कैलकुलेट कीजिए पूरे लास्ट को जाइए इक्वल टू चलेगा कोई प्रॉब्लम नहीं उसका एवरेज इक्वल टू कल पर ए भी ई आ गया ना एवरेज सेकंड वाला अभी डाटा डबल क्लिक हाँ अभी ऊपर का डाटा को सब सिलेक्ट कीजिए पूरा सेलेक्ट कीजिए कितना आ रहा है बताइए मुझे एंटर क्लोज कर दीजिए उसे क्लोज कर दीजिए एंटर एवरेज कितना आ रहा है 27 लेकिन उस वैल्यू सर ये एवरेज हो गया यस सो ये जो प्रोब है उसमें कितना डाला हुआ है उस 567 में 173 तो एक्सेप्शनली वो हायर है जो 567 डेटा को जाइए वो वाला 567 हो गया ना तो क्या होगा ये आइदर डाटा में एंट्री हुआ है आइदर ये 17.3 हुआ होगा या फिर ये डाटा वो इनवैलिड है तो उसमें हम क्या करेंगे वो 17.3 कर दीजिए उसे डेटा को हो गया यस सर ओके अभी आप जाइए एनालाइज को जाइए गो टू एनालाइज सर इसको सेव करना है नहीं नहीं बहुत आएगा ना वो ऐसे ही आएगा सोनिया वेरी सॉरी दैट डेफिनेटली यू हैव टू एक्सप्लेन इन मोस्ट एट मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट फ्रॉम द हिंदी बैकग्राउंड So you have to follow. If you have any queries, you can discuss. Explore. Go jaiye. Go to the explore. Go to explore. Abhi select ho gaya na? Abhi. Sir, I have to select it again. हाँ अभी अभी उसमें करिए कीजिए ना. ये हटा दीजिए पूरा reset कर दीजिए reset कर दीजिए. हाँ अभी उसको कीजिए सिलेक्ट कीजिए सर ये जेड स्कोर वाले ऊपर वाला करिए अब ऊपर वाला करके देखिए ऊपर वाला जो पहला वाला था वो करिए ये वाले सर हाँ हाँ दोनों में डिफरेंस दिखा देता हूँ आपको
अभी चलिए स्टार्ट इनपुट कीजिए. हाँ स्टैटिस्टिक्स, गो टू स्टैटिस्टिक. क्यों अभी आउटलायर जरूरत नहीं आपको, अभी अभी आप वो सब बंद कर दो, कंटिन्यू कीजिए. ठीक है अभी प्लॉट को जाइए. हाँ अभी हिस्टोग्राम कर दीजिए, वो बॉक्स प्लॉट की नॉन कर दीजिए. बॉक्स प्लॉट अभी जरूरत हम देखेंगे. बॉक्स प्लॉट ऑन, ऊपर वाला बॉक्स प्लॉट नॉन कर दीजिए. हाँ नॉन नॉन, उसे नॉन कीजिए. नॉन नॉर्मैलिटी टेस्ट अभी कीजिए, अभी कंटिन्यू कीजिए. ओके सेम ही आया, ये पहले वाला था ना. देखिए ये पहले वाला था हमारा, है या नहीं? ये पहला वाला था ना, ये वाला सर, अरे जो ये वाला जो नहीं, पहला वाला जो नॉर्मल प्रॉपर्टी कर्व को बता रहा हूँ, नॉर्मल प्रॉपर्टी कर्व वाला. अभी नॉर्मल प्रॉपर्टी, अभी नॉर्मल प्रॉपर्टी ठीक हो गया तो फिर हम डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक अभी रन करेंगे. लास्ट जो अभी जो जनरेट किया देखो ना वो सर, ये वाला ना. अभी पहला वाला मैं दोनों का डिफरेंस दिखा रहा हूँ. ये पहला वाला है एक, अभी उसका एनपीसी ड्रॉ कीजिए सर. क्या करना है उसका कर्व ड्रॉ कीजिए ना. ड्रॉ योर एनपीसी नॉर्मल प्रॉपर्टी कर्व, उसे डबल क्लिक कीजिए. सेकंड यस. हाँ देखो ये ऐसा था पहला वाला, अभी एक नया वाला मैं करेंगे. अभी उसे सिलेक्ट क्लोज करो, क्लोज करो. अभी उसे एनालाइज को जाइए, एक्सप्लोर को जाइए. गो टू एनालाइज एक्सप्लोर. उसे हटा दीजिए. हाँ अभी नीचे चलिए, वो लॉग लॉग को जाइए. लॉग वाला, लॉग वाला, लॉग डिस्टेंस. हाँ अभी करो. देखिए आपको ठीक एक बार प्लॉट चेक कर दीजिए, प्लॉट ठीक है या नहीं. हाँ नॉन नॉन कीजिए, नॉन हिस्टोग्राम कर दीजिए, नॉर्मलिटी कर दीजिए. हाँ स्टेम, स्टेम से ऊपर वाला हटा दो, ऊपर वाला स्टेम एंड लीफ वाला. ओके कीजिए, ओके कीजिए. अभी उसका टेबल दिखाई, उसका जो क्रॉप दिखाई, नॉर्मल प्रॉपर्टी कर्व. सर ये टेबल बना है, डायग्राम पे जाना है? नहीं डायग्राम वो देख, पहले वो बाद में इंटरप्रेट करेंगे हम, पहले उसे कर दिखाइए पहले. हाँ अभी कर्व, कर्व ड्रॉ कीजिए. अभी आ गया आपका डाटा नॉर्मल सी? यस सर. आया है? नहीं यस सर. सबको ड्रॉ कीजिए ऐसे, क्लोज कर दीजिए. मतलब आपका डाटा अभी, नाउ योर डाटा इज क्या हुआ है? नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन. अभी देखिए ये क्यूक्यू प्लॉट, अभी देखिए क्यूक्यू प्लॉट ठीक हो गया? जी सर. हो गया? नहीं हो गया, उसमें नहीं आएगा, उसमें नहीं आएगा. अभी क्लोज, कम टू, कम डाउन, कम डाउन. हाँ ये एस्टिमेटेड वाला, वो सॉरी रिटेंडेंट वाला, वो ऐसा हो सकता था. चलिए हाँ उसे भी कीजिए, उसे भी कीजिए. देखिए वो आ रहा है या नहीं, आपका उसमें फीड हो रहा है या नहीं. yes. हाँ तो आपका अभी ना जो हो गया, नाउ योर डाटा अभी हम देखेंगे, तो नाउ योर डाटा इज क्लीन. उसके बाद अभी हमें डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक को जाना है. चलिए अभी डिस्क्रिप्टिव एनालाइज को जाइए और देखिए सब एक बार स्क्रोल कर दीजिए ताकि सबको एक पता चले कि ये नॉर्मली हुआ है या नहीं. क्यूक्यू प्लॉट और हिस्टोग्राम सबको कर दीजिए एक बार. वो कर्व ऑटोमेटिकली आपको शो कर देगा कि ये नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है या नहीं. देखो क्यूक्यू प्लॉट जो हो गया आपको दोनों, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि यू हैव टू फॉलो बोथ क्यूक्यू प्लॉट एंड अलोंग विद योर
नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व। डन सर, हो गया। अभी जाइए एनालाइज को, डिस्क्रिप्टिव को जाइए। क्यूक्यू प्लॉट में कैचेस देखना है सर जी, क्यूक्यू प्लॉट में कैचेस देखना है। नहीं नहीं, वो जो हाँ उसमें है ना, देखो दिखा दीजिए वो आउटपुट थोड़ा दिखा दीजिए, वो सेम ही क्योंकि आपका नॉर्मल लिस्ट हो गया तो उसका भी एक ट्रेंड भी सेम ही रहेगा। देखिए ऊपर ये वाला, ये वाला, यस आपसे नॉर्मल क्यूक्यू प्लॉट दिखना है। आपका जो डी ट्रेंड है नॉर्मल ये वाला नहीं, क्योंकि ये आपका आ गया। ये जो देता है कि अगर इनके सब डाटा में ज़्यादा गड़बड़ी होता है तो इसका डायमेंशन थोड़ा अलग होता है, उसका इंटरप्रिटेशन नॉर्मली जो हम करते हैं ना ओनली क्यूक्यू प्लॉट और उसका पता है। अभी हो गया ना पहला वाला जो था, अब पहला वाला ऊपर को दे दीजिए, पहला वाला जो हम जनरेट किए थे, प्लीज गो टू द फर्स्ट वाला, पहला वाला टॉप। टॉप पूरा टॉप में पहले जो फर्स्ट फेज में जो किए थे, हाँ ये वाला है ना, एक एक कर दिखा दीजिए कोई एक भी। देखिए आपका जो पहला वाला था ये था, उसका आपका क्यूक्यू प्लॉट को थोड़ा देख लीजिए और आपको एनपीसी को थोड़ा देख लीजिए। तो इट सीम्स दैट कि हमने जो डाटा था उसे डाटा को क्लीन करना है, उसके बाद जो आएगा अभी उसके डाटा को सिर्फ इंटरप्रिट करना है, क्योंकि इंटरप्रिटेशंस में अगर थोड़ी भी गड़बड़ हुआ तो आपका टोटली आपका रिसर्च ही गलत हो सकता है। क्योंकि अभी उसमें इन्फ्लुएंशियल स्टैटिस्टिक आप यूज कीजिए, एनकोवा कोरिलेशन जो भी कीजिए, अभी आपका एप्रोप्रिएट आएगा जो भी डाटा का ट्रेंड के हिसाब से, मे बी सिग्निफिकेंट हो, वेदर दैट विल बी सिग्निफिकेंट और नॉट सिग्निफिकेंट, बट नाउ योर डाटाबेस हैज इज बीन क्लीन नाउ। अभी जाइए एनालाइज को, हाँ डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स अभी डिस्क्रिप्टिव कर, एक्सप्लोर को जाइए। अभी ना अभी स्टैटिस्टिक को जाइए, हाँ ये सब हट आउट कुछ जरूरत नहीं है, कंटिन्यू कीजिए। नहीं नहीं और आउटलेयर जरूरत है, अभी ऑप्शन को जाइए, ऑप्शन को अच्छा हाँ ये तो हो गया, हाँ चलो ठीक है अभी सब ठीक हो गया। अभी हम ना उसे कंटिन्यू ओके कीजिए। अभी हम अभी इंटरप्रिटेशन, नाउ द रियल जो आपका है अभी देखिए, अभी आपका जो है ना फास्ट क्यूनेस एंड कर्टोसिस को आप थोड़ा देख लीजिए, जो लिटिल बिट है वो लेस देन आ गया, वन से नीचे आ गया, सबका आ गया नहीं? Yes, sir. हाँ अभी जो है आपका इसी को सिर्फ हम उसका जो मीन वैल्यू है उसमें इजी होएगा आपका, एक बार एनालाइज को चला जाइए, डिस्क्रिप्शन में हम कर देंगे तो एक ही टेबल में आ जाएगा, वो नीचे नीचे आएगा। एनालाइज को जाइए, डिस्क्रिप्टिव को जाइए, अभी ना अभी अभी ऑप्शन को जाइए, हाँ मिक्स मैन कर्टोसिस क्यूनेस हो गया ओके। अभी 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 कंटिन्यू कीजिए, कंटिन्यू ओके। नीचे के चल उसका टेबल कहाँ है, टेबल निकालिए, हाँ अभी जो हो गया देखिए, अरे कैसे ये कैसे आ गया, अरे कौन सा तुम डाटा कौन सा तुम रन किए, उसी में ऑलरेडी फीड कर, उसको क्लिक करिए तो लॉग वाला है, हाँ लॉग वाला, तो ये लॉग वाला है उसे हटा दीजिए ना, रीसेट कर दूँ सर, हाँ रीसेट कर दीजिए, नीचे नीचे चलाइए जो जो वो वाला क्या कि जेड वाला कीजिए तो ठीक है ओके कीजिए। हाँ ये मीने कैसे आ गया आपका, जीरो जीरो उसी में ही सिखाई दिखा दिए, वो जो लॉन्ग वाला नहीं ऊपर ऊपर को टेबल ऊपर को लाइए, ऊपर को ऊपर कर दिए,
इसमें ये वाला अभी जो ना अभी हम यू कैन नाउ कंपेयर योर मीन वैल्यू. अभी जो आपका हो गया अभी मीन वैल्यू को कंपेयर कीजिए. लॉन्ग वायरनेस का कितना रहा 3.70, पोलिंग का कितना आया 3.89. अभी जो ने क्या जी सर इसमें लॉन्ग इक्विपमेंट्स का मीन लॉन्ग इक्विपमेंट कितना आ गया 3.79 के लिए और अभी जो है यू कैन नाउ पुट दैट बेस्ड ऑन ये जो आपका मीन वैल्यू आ गया. अभी ना एसडी आपको जरूरत है ना मिनिमम मैक्सिमम जरूरत है ना फिर आपको क्यूरियस कर्टोसिस की जरूरत है. ओनली फ्रॉम द मीन नाउ यू कैन कंक्लूड दैट. अब अभी एक बार करते अभी एनालाइज को जाइए. डिस्क्रिप्शन को जाइए डिस्क्रिप्टिव. हाँ उसे हटा दीजिए सेकंड वाला जो लॉग वाला नीचे वो करो. सर ये जेड स्कोर वाले हैं सर. हाँ हटा दीजिए वो लॉग लॉग को ले रिसेट करके लॉग को लीजिए. अभी सिर्फ मीन को आप फोकस कीजिए और लॉग में ले लीजिए. सर लॉग वाले सारे हाँ सारे सारे लॉन्ग लॉन्ग उसे पहले से लीजिए. एक छोड़ ऊपर छूट गया ऊपर एक छूट गया. हाँ अभी ऑप्शन को जाइए फोटो ऑप्शन उसमें से बाकी हटा दीजिए सिर्फ मीन को रखिए. अभी चलिए ओके. हाँ अभी ही आपको देगा कि देखिए जो अभी जो है वैलिड अभी जो केसेस जो जाएगा अभी टोटल सैंपल जो है लॉन्ग डिस्टेंस में आपका 1000 N है जो कि यूज कर रहे हैं सारे लोग. सारे लोग टोल फ्री नंबर यूज नहीं कर रहे हैं. जो इक्विपमेंट ओनली 1000 से आप जो सैंपल लिए हैं ओनली 386 सैंपल्स आर दे आर यूजिंग. क्या कि आपका जो वाईफाई है या फिर राउटर है या फिर जो फाइबर जियो फाइबर है ये यूज कर रहे हैं. पोलिंग कार्ड जो करे 678 और लॉन्ग वायरलेस जो करे 296. तो ये जो है जो लिस्ट वाइज अगर हम वैलिड केसेस देखेंगे तो हाईएस्ट अभी का कौन सा आ रहा है 389. तो आपका जो है लॉन्ग वायरलेस और लॉन्ग इक्विपमेंट्स आपका सिर्फ दो ऐसे सर्विसेस है. पहला पर है वायरलेस सर्विसेस और दूसरा है लॉन्ग इक्विपमेंट क्योंकि बहुत क्लोज उसमें 59 है और 56 है. तो ओके सो फ्रॉम दिस टेबल वी कैन से दैट the wireless services is more profitable followed by equipments and toll free. Other two services long distance services the STD card and the calling card normally used in the corporate houses these two services are not much more profitable to the Reliance Jio company whereas the long wireless services and equipments are giving much more profit. So it can infer that the investment or you can say that the investment or the services which are giving much more profit should be given utmost customer services whereas efforts should be made by the Jio that the STD services and the long calling card, the calling card and the long distance services need to be improved and to compare what services the other companies are offering like the Airtel or the Vi so that the profitability will be enhanced in long distance and the calling cards. So jo interpretation ke baad bol rahi thi aap it will infer that from the above table you can conclude that baki jo kiya aapka all excuse the me, above sir, excuse me sir thoda sa repeat karega sir bishu mein jo gap ho gaya बस थोड़ा सा जो लास्ट के 2-3 मिनट फिर से थोड़ा सा इंटरप्रेट कर लीजिए सर. नेट आई माय नेटवर्क वाज गॉन आफ्टर लास्ट में जब इंटरप्रेट कर रहे थे इंटरप्रेट ओके सो ओके प्रीवियसली व्हाटएवर प्रोसेस दैट वी हैव फॉलोड इट इज ओनली टू कंक्लूड सॉरी टू क्लीन द डाटा. आवर ऑब्जेक्टिव इज टू फ्रॉम द मीन वैल्यू वी कैन कंक्लूड दैट आउट ऑफ 1000 कस्टमर्स और 1000 service customers 1000 customer all 100%
customer are using long distance, the toll free are only using by 475, equipment services are using by 387, and calling cards using by 678, whereas wireless services is using by 297. You can also add one column and where you can calculate the percentage. From the table, it can reveals that this percentage of customer using the long distance services followed by calling cards, dekhiye, two services which are using more, they are less profitable. How interesting this findings is, where the most of these two using the STD facilities, but they are rarely using, they are using, they have the facilities, but the meaning, from the mean you can conclude that those, the maximum number of the customers are using long distance and the calling services, but these two services are not profitable per Reliance Jio. Whereas the equipment services, sorry, the wireless services and the equipment services, those they are using the relatable proportionate of the people. So for example, agar maan lo ki 25-27% and upar wala jo hai equipments is around 40%. Around 40% of samples are they are using the wireless and the equipment services, but those they are less number of customer are using the services, but profitable is more for the Reliance Jio. The higher profitable is given by the wireless services, followed by equipment services, and followed by the toll-free services. So the Reliance Jio should keep maximum, should continue the same quality services to these three type of customer, whereas the Reliance Jio company should focus on how to improve profitable in long distance and calling card. Those they are higher number of people are using, but profit is less. So recommendation will be given to the Jio that the service providing for the STD call and the calling card to be improved, so that in these two category the profitable can also enhance to a satisfactory level. Are you getting my point? Yes sir. Yes sir. Haan. ऊपर वाला जो भी हम किए ना, ओनली टू क्लीन द डाटा, ऊपर वाला जो था ओनली टू क्लीन द डाटा, अभी जो ये आपका आएगा इट विल गिव यू रियल पिक्चर ऑफ योर डाटा सेट. अदरवाइज प्रीवियसली जो भी व्हाट एवर यू आर यूजिंग दैट इंटरप्रिटेशन, वी कैन नॉट गो टू इंटरप्रिटेशन डायरेक्टली. ओके, अभी जो ये टेस्ट कर लेते हैं आपका जो अभी मीन, अभी इंटरप्रिटेशन हो गया, अभी नॉर्मालिटी को जाइए, एनालाइज को जाइए, गो टू एनालाइज. गो टू डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स, गो टू एक्सप्लोरर, एक्सप्लोर, ओके, गो टू स्टैटिस्टिक्स, हो गया, ये तो हो गया. ओके, देन गो टू ऑप्शन, प्लॉट अभी आएगा ऑप्शन, एक्सक्लूड, अरे उसमें सॉरी कैंसिल कीजिए, प्लीज कैंसिल इट. हाँ, स्टैटिस्टिक हो जाए, उसमें ये आना चाहिए ना, आउट क्लियर. अभी आउट क्लियर नहीं, क्या क्यों, अरे प्लॉट, प्लॉट वाला प्लॉट तो क्या है, छोड़ दीजिए वो वाला. ओके, तो उसमें जो नॉर्मली आपका पहला जो डाटा था उसमें वो क्या, यस ये वाला ना, हाँ आ गया, आगे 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 ना, हाँ प्लॉट प्लॉट, ठीक है, ओके, हाँ अभी हो गया ना, अभी हिस्टोग्राम को कर दीजिए और नॉर्मलिटी प्लॉट, ठीक है, कंटिन्यू कीजिए अभी. ओके, देन वो आपका सफीर विल्क टेस्ट एंड आपका जो कॉमन ऑफ ग्रो होगा वो टेस्ट को, चलिए वो टेबल बस्ट विल गो टू दैट टेबल. आपका मेन का अभी हो गया, एक अननेसेसरी डोंट पुट्स क्यूनेस कर्टोसिस अभी जरूरत नहीं है क्योंकि आपका डाटा अभी ठीक हो गया. नीचे चलिए, हाँ यस, अभी देखिए आपका जो वैल्यू होना चाहिए, सी द वैल्यू शुड बी कितना होना चाहिए,
जीरो पॉइंट ये जो आपका पहला वाला था सी वेन एवर यू आर इंटरप्रिट ना ओनली यूज द सेफिरोविलिक टेस्ट द क्रोमोग्राफो टेस्ट इज दैट मोस्ट नॉट यूजफुल कंपेयर टू योर द सेफिरो टेस्ट तो अभी देखिए व्हेन नॉल हाइपोथेसिस व्हेन वी स्टेट द नॉल हाइपोथेसिस द नॉर्मल इज नॉर्मल सो यू आर नॉट ऑडिबल क्लियरली सी हम अभी क्या कर रहे हैं कि वी कैन स्टेट दैट द नॉल हाइपोथेसिस हैज दैट द डाटा सेट ऑफ द स्टडी इज नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड दिस इज नॉल हाइपोथेसिस व्हाट विल बी अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस द डाटा इज नॉट नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड तो जो अगर 0.5 से नॉर्मली 0.5 से या 0.05 एंड 0.01 से जो भी हायर नंबर रहेगा वो डिस्ट्रीब्यूटेड रहेगा नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड रहेगा और अगर उससे लेस रहेगा तो नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं रहेगा तो ये जो है लॉन्ग डिस्टेंस इक्विपमेंट्स कॉलिंग कार्ड्स एंड वायरलेस आर हाईली नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड वी कैन से दैट द नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन इज ऑलमोस्ट एट पार विद नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन बिकॉज इट इज 0.5 से ज्यादा है उसका वैल्यू देखिए 0.01 से लेस होगा तो वो सिग्निफिकेंट हो जाएगा मतलब नॉल हाइपोथेसिस विल बी रिजेक्टेड सो अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस आपका क्या है इट इज नॉट नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड आर यू गेटिंग माई पॉइंट तो पहला जो आपका था कि इट इज नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड आपका जो है इट इज नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड एट 5% whereas the calling services is normally distributed at the it is distributed at 1% whereas toll free jo hai wo aapka 0.05 mein aapka significant hai it means that your data normality your data is complying to the normality of your normality principle of your test statistics तो आपका जो सिग्निफिकेंट वैल्यू क्या आना चाहिए 0.05 से ज्यादा आना चाहिए अदरवाइज उससे लेस हो जाएगा तो वो रिजेक्ट हो जाएगा आर यू गेटिंग माय पॉइंट इट विल बी रिजेक्टेड सो एक सर्विसेस है ओनली दैट विल बी रिजेक्टेड कौन सा वाला टूल फ्री ओनली टूल फ्री जो है वो रिजेक्ट हो रहा है 0.05 दैट मीन्स इट इज नॉट नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड सेकेंड वाला टूल फ्री जो 0.05 से ज्यादा है क्या नहीं हाँ तो आपका जो है लॉन्ग डिस्टेंस इक्विपमेंट्स कॉलिंग कार्ड एंड द वायरलेस दीज आर नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड व्हेयरएज टूल फ्री इज नॉट नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड व्हाई क्यों पता क्यों बोल पाओगे व्हाई इट इज नॉट नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड बिकॉज जो इसका जो वैल्यू है पेरो का वैल्यू 0.05 से लेस देन है हाँ नहीं उसे हमें कैसे भी पता चलेगा अभी जो टूल फ्री का आप कर्टोसिस को देखिए स्क्यूनेस सॉरी कर्टोसिस वैल्यू को देखिए ऊपर जाइए थोड़ा यस उसका क्या रहा है स्क्यूनेस उसमें हो गया ना तो जितना क्लोज आएगा जीरो टू जितना क्लोज आएगा उतना बेटर रहेगा हमारा कर्टोसिस एंड क्यूनेस शुड बी जीरो होना चाहिए एज जीरो एज पॉसिबल तो इसीलिए जो उसका हायर जो स्क्यूनेस वैल्यूज है इसी के हिसाब से दिस इज टूल फ्री जो है इट इज नॉट नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड ओनली बट इट इज वेरी क्लोज टू डिस्ट्रीब्यूटेड उसका ग्राफ कर दीजिए आप उस वाला ग्राफ दिखा दीजिए ओनली टूल फ्री का दिखाइए बाकी तो नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड हो गया सिर्फ टूल फ्री का आप दिखा दीजिए टूल फ्री का हाँ भाई अभी कर दीजिए देखिए अभी ये जो ना थोड़ा छोड़ छोड़ के देखिए लास्ट जो दो है एंड बाकी जो है थोड़ा जो क्या है आप देखिए जो डिस्ट्रीब्यूटर है थोड़ा जो राइट के एंड में डाटा आउटलेयर है थोड़ा इसीलिए उसका जो हायर वैल्यू जो है दो कस्टमर ऐसे हैं बोल सकते हैं कि जिनका जो स्पेंडिंग थोड़ा हायर है थोड़ा इट इज हायर एंड ऑल्सो दिस आपका जो स्क्यूनेस में इट इज लिटिल बिल टिल्ट टुवर्ड द राइट एंड सो दैट्स वाई इट इज very close to we cannot say that the data is not normally distributed but very close to normally distributed but it is significantly it is not significant matlab ye uska normally distributions nahi hai baki jo charo data set ka normally distributed hai.
तो आपका मीन वैल्यू से आप इंटरप्रिटेशन करो, जो भी रिकमेंडेशन दो नोबडी कैन चैलेंज बिकॉज वी हैव फॉलोड एन एप्रोप्रिएट प्रोसीजर्स एंड दैट एवरी थिंग शुड बी मेंशन इन योर मेथोडोलॉजी हाउ यू हैव प्रोसेस दिस व्हाट इज द आउटकम ऑफ योर थीसिस आउटकम ऑफ योर कर्टोसिस व्हाट इज द दिस सेफिरोविल्स टेस्ट का आपका जो वैल्यू देके आपको मेथोलॉजी में क्लियरली मेंशन करो उसके बाद आपका डाटा एनालिसिस स्टार्ट करो ताकि आपका थीसिस में कोई कमियां ढूंढ नहीं पाएगा सो कैन कंक्लूड दैट फॉर द डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स इज नॉट ओनली फॉर द डाटा एनालिसिस टू हैव द प्राइम प्रिलिमिनरी डाटा एनालिसिस बट टू मेक द डाटा मोर क्वालिटेटिव वन to clean the data appropriately, to identify the erroneous data, to identify the outlier, to remove the outlier and to convert your outlier or to convert your erroneous data into the standard score. And erroneous data can be automatically removed. आपका database में है लेकिन आपका result में नहीं है आपका database में कुछ remove हुआ है क्या Nothing has been removed. But it has been skipped. From your data analysis. समझ में आ गया उसमें कोई किसी का अगर डाउट है तो यू कैन आस्क वन और टू क्वेश्चन यू कैन टेक फ्रॉम द इंग्लिश मीडियम दोज हु आर फ्रॉम द इंग्लिश बैकग्राउंड सो दैट इट विल बी मोर क्लियर टू देम सर जैसे कि हम डाटा कलेक्शन किए हुए हैं अब उस डाटा कलेक्शन पे वो जो शैपिरो का जो वैल्यू है वो 0.05 से कम ही है मतलब वो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है नहीं है तो हम उसको नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन करने की कोशिश करेंगे क्या था जैसे कि आप बता रहे थे कि डेफिनेटली उसको आपको करना ही चाहिए आपको डिस्ट्रीब्यूशन नॉर्मल ही करना ही चाहिए क्योंकि आपका मान लो आपका कोरिलेशन या फिर टी टेस्ट करोगे तो इन्फ्रेंशियल स्टैटिस्टिक का एजम्पशन क्या है पहले मैं आप व्हेन फ्रॉम द वेरी बिगिनिंग जब आपको मैं बता रहा था कि उसका प्राइमरी एजम्पशन क्या है कि डाटा शुड बी नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है या नहीं अगर नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है तो आपका कोई स्टैटिस्टिक यूज नहीं कर सकते आप जबरदस्ती कर रहे हो तो सर जैसे कि नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट नहीं लगा सकते सर नहीं बिल्कुल सॉरी नॉन पैरामेट्रिक लगा सकते हैं क्योंकि नॉन पैरामेट्रिक में तो आपका ये नहीं आएगा ना मीन एस डी नहीं आएगा नॉन पैरामेट्रिक में आप फ्रीक्वेंसी में काम चलाओगे तो उसका कुछ वैल्यू ही नहीं रहेगा हायर ऑर्डर स्टैटिस्टिक में पैरामेट्रिक टेस्ट अगर करोगे तो इट विल बी हायर ऑर्डर एनालिसिस आप कर पाओगे हाइपोथेसिस टेस्टिंग में मोस्टली वी यूज द पैरामेट्रिक टेस्ट ओनली आपका जो काई स्क्वायर टेस्ट छोड़ के या फिर मीडियन टेस्ट छोड़ के यू कैन नॉट बाकी सब तो पैरामेट्रिक टेस्ट ही है ना सो यू हैव टू यूज दैट तो इसके क्योंकि सर मैं डाटा कलेक्शन किया हुआ हूँ उसमें सभी डेटा जो नॉन पैरामेट्रिक जो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है तो मैंने क्या किया फिर नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट लगा रहा हूँ नहीं नहीं आप देखिए पहले आप उसको चेंज कीजिए कि अगर नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड में आएगा तो पैरामेट्रिक में कर दीजिए ना नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट आपका हाइपोथेसिस क्या है उसमें व्हाट इज द हाइपोथेसिस ऑफ योर टॉपिक वो हाइपोथेसिस है सर कि जो शुगर कैन फार्मर और जो गवर्नमेंट का योजनाएं हैं उससे मोटिवेट हो रहे नहीं हो रहे कृषक ऐसा करके है तो आपका डाटा में जो है कौन सा स्केल में है वो नॉमिनल स्केल में है सर और नॉमिनल स्केल में तो आप तो यूज नहीं कर सकते ना पैरामेट्रिक टेस्ट जी सर अगर नॉमिनल है तो आपको देयर इज नो नीड टू गो फॉर द नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन इट इज ओनली एप्लीकेबल फॉर द ओनली आपका जो है इंटरवल स्केल में ही ओनली एप्लीकेबल है पैरामेट्रिक टेस्ट और नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कॉन्सेप्ट देयर इज नो नीड टू गो फॉर द नॉर्मलिटी टेस्ट और विद द नॉमिनल स्केल क्योंकि अभी जो हम रन कर रहे हैं कोई नॉमिनल स्केल को हम सिलेक्ट कर रहे हैं क्या नो सर उसको सिलेक्ट उसको करके देखिए वो एरर बताएगा गो टू द स्पीकर गो टू एनालाइज डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक में जाइए उसको मैरिटल स्टेटस को सिलेक्ट किए उसको रिसेट कर दीजिए गो टू हाँ मेरिटल स्टेटस को ज्योग्राफिकल इंडिकेटर जाइए और एक और लीजिए ओके अभी सेट स्टैंडर्ड को क्लिक कीजिए क्या एरर आएगा बताना नीचे सेफ जो स्टैंडर्ड है नीचे वाला क्या है दिखाई नीचे
ये मीन कुछ है, मीन ऐसा कुछ होता है क्या आपका जो है उसका तो टोटल ये है ना आपका 0101 में ही होगा डेटा, 01 में होगा 123 में होगा ज्योग्राफिकल इंडिकेटर वाला। अरे नोमित तुम उसे ये नहीं नहीं ये हमारा टोटल स्कोरिंग हुआ है ठीक है। चलिए तो आपका नोमिनल में आपका डिस्ट्रीब्यूशन की जरूरत नहीं है, ये स्केल 101 हुआ है ना उसका इसीलिए वो स्ट्रिंग वैल्यू में आ रहा है। हाँ बताइए आपका डाउट क्लियर हुआ कि आप यू कैन नॉट यूज द पैरामेट्रिक टेस्ट। जी सर डाउट क्लियर हुआ सर, जब मेरा नॉमिनल स्केल है तो उसमें नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन एकदम ज्यादा देखने की जरूरत है, नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट लगाने जरूरत नहीं है। थैंक यू सर। आपने कुछ फैक्टर्स लिए हैं उसमें 1, 1, 0, 1, 2, मतलब अगर लिकर्ट स्केल में सपोज देर आर 5 लिकर्ट स्केल और 3 व्हाटएवर, तो हम लोग जो जैसे डेटा लेते हैं तो अगर बच्चा आपके पूछता कि कंटिन्यूस है कि नॉट कंटिन्यूस है डेटा, तो वो कैसे आई मीन जैसे हम रैंडमली हम डेटा कलेक्ट कर रहे हैं बट व्हेन वी आर कोडिंग इट तो वो फिर वो कंटिन्यूस डेटा तो नहीं हो जा रहा ना, तो वहाँ पे थोड़ा सा समझने तो बच्चों को क्या बोलूंगी आपका डेटा कंटिन्यूस है कि नॉन कंटिन्यूस। नहीं नहीं सुनिए डेटा का जो है ना आपका जो स्केल का जो प्रिंसिपल्स है कि हम नॉर्मली सोशल साइंस में वी आर यूजिंग द 3 टाइप ऑफ डाटा सेट, नॉमिनल ऑर्डिनल और आपका जो इंटरवल स्केल है और जिसे कंटिन्यूस डाटा बोलते हैं। जहां पर ना फ्रैक्शन आएगा व्हेनेवर देयर विल बी फ्रैक्शन इन योर डाटा वो डाटा ही आपका कंटिन्यूस डाटा आएगा। मान लो उसमें ही लेते हैं कि एज फ्रैक्शन में आ सकता है 12.5, 12.6, 19.5, 19.6 आ सकता है या नहीं? नो सर नहीं आ सकता है। एज में एज में आ सकता है सर, एज में आ सकता है। तो जो भी फ्रैक्शन में आएगा एनी डाटा व्हिच कैन बी स्टेटेड इन फ्रैक्शन दैट कैन बी कंसीडर एज द कंटिन्यूअस डाटा, उसमें कंटिन्यूटी है। मान लो जैसे मान लो कि जोन आपका इसमें डाटा में दिखा रहा हूं आपका जो जोन है, जोन में क्या है 1, 2, 3, 4 है, तो जोन को कंटिन्यूस कर पाएंगे क्या? लेकिन आप यहाँ पे कोडिंग कर रहे हैं ना, सपोज करिए कि आपने एज के लिए 0 to 5 years आई मीन 5 to 20 years का एक्सपीरियंस है तो उसको हम इतना मान लेंगे, तो वो कोडिंग करके तो हम उसको मतलब एक डिस्क्रीट वैल्यू में कर दे रहे ना सर। तो नहीं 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 वो सुनिए ना, वो जो देखिए वो कन्वर्ट कर सकते हैं। मान लो कि ये जो जीरो इतना से इतना आएगा वो हम कन्वर्ट क्या कर रहे हैं, वी आर कन्वर्टिंग द कंटिन्यूस इनटू ए ऑर्डिनल स्केल। जैसे कि मान लो ईयर ऑफ एक्सपीरियंस रिटायर ऑन रिटायर वाला है या फिर बाकी जो है, आप कौन आप बताइए तो कौन सा डाटा मैं आपको बताता हूँ व्हिच डाटा यू आर टॉकिंग अबाउट। ये डाटा में तो कौन सा जो आए हैं जैसे कि 50,000 तक या 1 lakh to 2 lakh rupees तक तो उसको दो दिए हैं, उसका 3 lakh to 4 lakh है उसको 4 दिए, ऐसा कोडिंग दिए हैं। इनकम में बोल रहे हैं इनकम में? जी सर इनकम में सर। अच्छा कौन सा वेरिएबल है? उसमें हम क्या करते हैं, ये कंटिन्यूस डाटा है लेकिन उस कंटिन्यूस डाटा को ना हम वी कैन कन्वर्ट इनटू द ऑर्डिनल स्केल। मान लो 1 lakh से एक इनकम का एग्जांपल लेते हैं कि 1 up to 1 lakh वी कैन स्टेट एट 1, सेकंड है 2 हम लेंगे, एक मान लो 1 lakh तो 1 lakh to 2 lakh हम 2 लेंगे, 1 lakh to 3 lakh हम 3 लेंगे, ये बोल रहे थे आप? जी सर।
हाँ, तो पहला जो है रॉ डाटा जो है आपका वो कंटिन्यूस है, लेकिन सेकंड इट इज नॉट एन कंटिन्यूस डाटा, रिमेंबर इट इज एन ऑर्डिनल डाटा. आर यू गेटिंग माय पॉइंट? बिकॉज अगर मैं 1, 2, 3, 4 दे रहा हूँ, उसमें जो दे रहा हूँ मैं, आई एम ट्रीटिंग इट एज ए क्विज स्केल्स, एज एन ऑर्डिनल स्केल्स, एज एन ऑर्डिनल स्केल. तो आपका जो इंटरप्रिटेशन डिपेंडिंग अपॉन योर हाइपोथेसिस, डिपेंडिंग अपॉन योर ऑब्जेक्टिव ऑफ द डाटा, यू कैन कन्वर्ट इन टू योर हाइपोथेसिस, यू कैन कन्वर्ट इन टू योर योर कंटिन्यूस डाटा इन टू ऑर्डिनल डाटा. बट ऑर्डिनल को हम कंटिन्यूस में कन्वर्ट नहीं कर सकते, बट ऑर्डिनल डाटा को हम नॉमिनल में कन्वर्ट कर सकते हैं, और यू कैन कन्वर्ट इन टू द ऑर्डिनल स्केल. मैं एग्जाम्पल, एनीबडी फ्रॉम द इकोनॉमिक्स बैकग्राउंड, एनी वन फ्रॉम द इकोनॉमिक्स बैकग्राउंड? कॉमर्स बैकग्राउंड सर. अच्छा ठीक है, हम कॉमर्स में क्या करते हैं, मान लो जीएसटी का स्लैब हम दे रहे हैं ना, जीएसटी का एक कंटिन्यूस, मान लो हमारा जो इनकम है, इनकम को हम क्या कर रहे हैं कि उसका लोअर इनकम ग्रुप, मिडिल इनकम ग्रुप एंड हायर इनकम ग्रुप में हम डिवाइड कर रहे हैं. हमारा हाइपोथेसिस ये है कि वेदर इनकम लेवल इज अ फैक्टर और इन्फ्लुएंसिंग फैक्टर फॉर पॉलिटिकल डिसीजंस, और यू कैन से दैट द एडमिशन इनटू द सेल्फ फाइनेंसिंग कोर्सेस. इनकम लेवल क्या फैक्टर हो सकता है कि उसका किसके लिए आपका सेल्फ फाइनेंसिंग कोर्स में डिसीजन के लिए, उसमें रॉ डाटा में भी आप कर सकती हो. मान लो सेल्फ फाइनेंसिंग यस और नो आ गया, और उसमें जो इनकम लेवल आ गया आप नॉर्मली जैसे आता है, मान लो 1000, 2000, 3000, इसके लिए करना पड़ेगा तो आपको क्या करना पड़ेगा, यू हैव टू रिग्रेस इट, आपको मल्टीपल रिग्रेशन करना पड़ेगा. लेकिन व्हेन यू आर यूजिंग दैट, अगर मान लो आप उसको ऑर्डिनल में ले रहे हो, तो ऑर्डिनल में अगर ले रहे हो तो आपको क्या करना पड़ेगा, यू हैव टू गो फॉर द चि स्क्वायर टेस्ट, बिकॉज ये नॉन पैरामेट्रिक हो गया. आर यू गेटिंग माय पॉइंट? ये नॉन पैरामेट्रिक हो गया. नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट जो करे, अगर कन्वर्ट कर लिए तो यू हैव टू यूज ए नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट. लेकिन अगर कंटिन्यूस सीरीज है तो, कंटिन्यूस डाटा है तो यू हैव टू यूज द व्हिच वन, मल्टीपल रिग्रेशन पैरामेट्रिक टेस्ट. तो उसमें डिफरेंस है. तो जब भी आप ना कुछ पर्टिकुलरली जो न्यूली जब पीएचडी स्टूडेंट्स कर रहे हैं, और उसका न्यूली इनटू योर पीएचडी प्रोग्राम, मान लो कुछ मास्टर्स में कर लेते हैं फिर आके पीएचडी, अभी जो न्यूली स्टूडेंट्स कर रहे हैं, उनको बहुत जरूरी है कि वो ट्रीटमेंट एक वेरिएबल को कैसे ट्रीट करते हैं, वेदर ये जो है आपका नॉमिनल में है, ऑर्डिनल में है, या फिर इंटरवल में. आप बहुत सारा थीसिस शोध गंगा में देख लीजिए जो कि लिकर्ट स्केल में है, लेकिन वो फ्रीक्वेंसी में सब एनालिसिस किए हैं. देख लीजिए आप शोध गंगा में, विच इज रॉन्ग. आप ये लिकर्ट स्केल को, कंटिन्यूस सीरीज को आप नहीं कैलकुलेट कर सकते परसेंटेज में, उसका कुछ वैल्यू ही नहीं है. मान लो एक ज़्यादा है, मान लो स्ट्रांगली एग्री, एग्री, न्यूट्रल, स्ट्रांगली डिसएग्री एंड डिसएग्री, उसको परसेंटेज में कैसे कन्वर्ट करोगे, हाउ टू कम आउट विद अ कंक्रीट इंडेक्स, तो ये प्रॉब्लम हो जाता है. तो इसके लिए ना आप जब भी आपको क्लियर आइडिया आना चाहिए कि कौन सा वेरिएबल के लिए कौन सा टेस्ट होगा, और कौन सा टेस्ट के लिए कौन सा आपका क्या स्केल होगा. वो माइंड में तीन चीज, रिसर्च का ये तीन चीज क्रॉक्स है, वेदर यू आर यूजिंग द पैरामेट्रिक टेस्ट और द नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट. और ये नॉन पैरामेट्रिक, सॉरी, ये आपको इन्फ्रेंशियल स्टैटिस्टिक हो या डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक, जो भी इन्फ्रेंशियल स्टैटिस्टिक यूज करेगा, अगर डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक में प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग नहीं रहेगा तो उसका वैल्यू एक सेपरेट ही रहेगा. उसका आपका डाटा तो आ जाएगा, आपका मान लो अभी जो हम अभी दिखाए ना, इसका जो करके हम नॉमिनल डाटा में हम कैलकुलेट कर रहे हैं मीन, तो नॉमिनल स्केल में मीन का कुछ वैल्यू ही नहीं है, क्योंकि ये सेपरेट आपका है. तो इसीलिए जो कंटिन्यूस वेरिएबल को आप रिग्रेशन कीजिए, अगर नॉन कंटिन्यूस, अगर नॉमिनल है तो आप फिर चाई स्क्वायर कीजिए या फिर मीडियन टेस्ट कीजिए. सो सर, हमें अगर हम लिकर्ट स्केल के लिए यूज करना चाहते हैं तो हमें नॉर्मेलिटी टेस्ट करना चाहिए. हाँ, पैरामेट्रिक टेस्ट मस्ट होना चाहिए, क्योंकि देखिए बहुत सारे स्टूडेंट ये इसलिए ना, क्योंकि आपका रोल क्लियरली आपका उसमें आएगा आपका. लेकिन उससे पहले आप ये नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड वाला इश्यू को सॉल्व कीजिए, तो आपका तो अगर कंटिन्यूस है तो आपको पैरामेट्रिक टेस्ट ही यूज करना पड़ेगा. नहीं सर, नहीं, उनका एप्रोप्रिएट नहीं रहेगा. कुछ वेरिएबल्स कंटिन्यूस में है, कुछ डिस्क्रीट में होते हैं सर. हाँ, तो इसीलिए
क्या कि अगर उस टाइम ऐसा होगा ना तो आपको एक यूनिट फ्री आपको मल्टीपल रिग्रेशन करना पड़ेगा. यूनिट फ्री मल्टीपल रिग्रेशन क्या होता है, आपको ना उसका ट्रीट एक यूनिट. अभी देखिए कोई अगर मल्टीपल रिग्रेशन आपका इंटरप्रिटेशन किया होगा तो हम दो तरह से इंटरप्रिट करते हैं. मान लो फॉर एग्जाम्पल कि इतना यूनिट चेंज हुआ तो उसका आउटपुट इतना यूनिट, जो सुगर कैन को मान लो कि स्टूडेंट फार्मर्स अगर सुगर कैन इनकम इंक्रीज बाय वन यूनिट देन फार्मर्स इनकम विल ऑल्सो यूनिट बाय इंक्रीज बाय दिस मच यूनिट. सुगर कैन का जो क्वांटिटी है वो किस में है, क्विंटल में है जी, क्विंटल में है या नहीं, लेकिन इनकम किस में है, रुपीज में है जी. और एक एग्जाम्पल देते हैं, उस सुगर कैन फार्मर का चार वेरिएबल लेते हैं. मान लो उसका क्वांटिटी ऑफ प्रोडक्शन, लैंड होल्डिंग, कास्ट, ये तीन वेरिएबल लेते हैं. तो तीनों का यूनिट अलग अलग है, ऐसा नहीं. आपका इनकम लेवल हो गया ओरिजिनल स्केल, आपका जो कास्ट हो गया नॉमिनल स्केल, और आपका जो क्वांटिटी हो गया आपका इंटरवल स्केल. तो ये तीनों रिग्रेस होगा, ये इंडिपेंडेंट वेरिएबल है. रिमेंबर दिस थ्री आर द इंडिपेंडेंट वेरिएबल. डिपेंडेंट वेरिएबल क्या है, फार्मर्स का इनकम है. तो इन तीनों को जब लोगे आप, रिग्रेस जब करोगे, तो उसका इंटरप्रिटेशन आप ये नहीं कह पाओगे कि उसका इनकम अगर 5000 बढ़ा, सॉरी उसका लैंड अगर एक एकड़ ज्यादा हुआ तो उसका इनकम इतना होगा, उसका अगर एजुकेशन लेवल एक यूनिट बढ़ गया, सॉरी एक क्लास बढ़ गया तो उसका इनकम इतना होगा, ऐसा नहीं रिग्रेशन होता है. इंटरप्रिटेशन क्या होगा, क्योंकि तीनों का यूनिट वैल्यू डिफरेंट, एक आपका SST में है, दूसरा वाला आपका एकर में है, थर्ड है आपका क्विंटल में और टन में है. तो वन यूनिट चेंजेस इन सुगर कैन इंक्रीज द इनकम बाय 2 यूनिट और 1.25 यूनिट. 1.25 यूनिट आप जिस हिसाब से आप दिए हो, अगर 1000 में दिए हो तो 1000 में, अगर इसमें क्विंटल में दिए हो तो क्विंटल में, अगर उसमें आप जो लैंड में अगर एकड़ में दिए तो एकड़ में, हेक्टर में दिए हो तो हेक्टर में. तो ये जो अभी ये वाला जो होगा, इसमें ओनली अगर ऐसा सिचुएशन आएगा तो आपको रिग्रेशन यूनिट फ्री रिग्रेशन करना पड़ेगा. तो मल्टीपल रिग्रेशन में जब करते हैं, यूनिट फ्री रिग्रेशन हम जब करते हैं, तो हम ये बोलते हैं कि उसका यूनिट फ्री कर दो, इसका कुछ यूनिट नहीं, तीनों को हम एक ही यूनिट में लेंगे. तो इसको वन यूनिट चेंजेस इन एक्स इंक्रीज द वाई यूनिट बाय दिस यूनिट, यूनिट में हम होता है. तो इसीलिए, लेकिन ये सब जो होगा ना आप नॉन पैरामेट्रिक में नहीं कर सकते, वो आपका हो सकता है लेकिन वो मल्टीपल रिग्रेशन यूनिट फ्री रिग्रेशन में हो सकता है. समझ में आया, तो आपको रिग्रेशन ही करना पड़ेगा, दोनों भी आपका हो सकता है, लेकिन आपका एक डोमी वेरिएबल भी हम यूज कभी करते हैं, या रिग्रेस कर दीजिए. ठीक है, अब अभी करते हैं. चलो एक लीनियर को जाइए, लीनियर को जाइए, ओके. अच्छा, ये आपका डिपेंडेंट वेरिएबल सिलेक्ट कीजिए, स्पेंडिंग ऑन एक कर एक कीजिए, नहीं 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 हाउस होल्ड इनकम, हाँ यस, हाउस होल्ड इनकम को इंडिपेंडेंट वेरिएबल ले जाइए, डिपेंडेंट वेरिएबल, डिपेंडेंट वेरिएबल, ओके. आपको एज को ले जाइए इंडिपेंडेंट में, एज ले जाइए, मंथ ऑफ सर्विस ले जाइए, मेरिटल स्टेटस लीजिए, मेरिटल स्टेटस लीजिए, मेरिटल स्टेटस ले जाइए एक नॉमिनल, और एजुकेशन लेवल लीजिए, हाँ ये चारों हो जाए, हो गया ना, हो गया. अभी ओके कीजिए, एक मिनट सॉरी, और एक बार कीजिए, ठीक है ठीक है, यस यस अभी हो जाएगा. देखिए अभी जो हुआ ना वो आउटपुट टेबल दिखाइए, शो मी द आउटपुट टेबल, हाँ ये आ गया ना आपका समरी टेबल आ गया. आर जो है ना आर स्क्वायर, मतलब ये चारों वेरिएबल आर आर स्क्वायर एडजस्टेड आर स्क्वायर हो गया. तो हम ऑलवेज वी कंसिडर द आर स्क्वायर को हम देखते हैं. तो ये जो चारों वेरिएबल है आपका, जो क्या क्या वेरिएबल है, एज है, मंथ ऑफ सर्विसेस है, मेरिटल स्टेटस है, लेवल एडिट्स, ये चारों वेरिएबल फार्मर्स का इनकम, सॉरी इनकम ऑफ द कस्टमर को ओनली 14.9% एक्सप्लेन कर सकता है. समझ में आया, तो ये जो आर स्क्वायर मिनिमम क्या होना चाहिए, मिनिमम 4% मतलब 0.4 से ज्यादा होना चाहिए आर स्क्वायर, आर तो होगा. दैट मीन्स दिस फोर वेरिएबल्स आर एक्सप्लेनिंग
ओनली 14.9% ऑफ द कस्टमर इनकम. समझ में आ रहा है? ये सर, हाउ वी गेट टू नो 14.9? आर स्क्वायर देखिए ना, मॉडल मॉडल समरी, मॉडल समरी, मॉडल वन आर आर स्क्वायर. यस सर. देखिए प्रेडिक्टर हो गया आपका लेवल ऑफ एजुकेशन, मैरिटल स्टेटस ये हो गया. तो ये जो हो गया 14.9% जो हो गया, एज ऑफ द कस्टमर्स, मंथ ऑफ सर्विस एंड मैरिटल स्टेटस, उसका मतलब ये है कुछ ऐसे वेरिएबल है आपके स्टडी में जो यू हैव नॉट कवर यट. दैट मींस द नंबर ऑफ वेरिएबल शुड बी एनहांस, क्योंकि ये चारों वेरिएबल जो है द इंडिपेंडेंट वेरिएबल ओनली एक्सप्लेनिंग ओनली 14.9%, बट इट इज सिग्निफिकेंट. अगर ये 14% को एक्सप्लेन कर रहे हैं तो आप देखिए सिग्निफिकेंट वैल्यू एनोवा टेबल को देख लीजिए. एनोवा टेबल हो गया ना. yes. है? ये सिग्निफिकेंट आ रहा है. अभी कोफिशियंट को जाइए. कोफिशियंट जो हो रहा है अभी, आप स्टैंडर्डाइज कोफिशियंट बीटा वैल्यू को देखिए. स्टैंडर्डाइज कोफिशियंट बीटा वैल्यू टू, उसमें सिग्निफिकेंट कौन कौन आ रहा है? आपका एज आ रहा है, पहले सिग्निफिकेंट को देखिए. आपका मैरिटल स्टेटस इज नॉट पांचो, देयर आर फोर सिक्स. तो वन यूनिट चेंजेस, अगर एज में वन यूनिट चेंजेस होगा तो कस्टमर का इनकम में 0.291 चेंज होगा, 2.29 यूनिट चेंज होगा. अगर मेरिटल मंथ ऑफ सर्विसेज में अगर चेंजेस होगा इन वन यूनिट, इट विल बी इंक्रीज बाय 0.129. मंथ ऑफ सर्विसेज में 0.129, मेरिटल स्टेटस में कुछ मेजर चेंजेस नहीं आ रहे क्योंकि पॉइंट उसमें माइनस आ रहा है. ओके, देखना पड़ेगा मेरिटल स्टेटस 0-1, मेरिट मेरिटल जो मेरिट है 0 है या ऑन मेरिट वो 1 है, इसी के हिसाब से होगा. मान लो वी हैव द 1 एज मेरिट, सॉरी 0 एज मेरिट, 1 एज मेरिट एंड 0 एज ऑन मेरिट. दैट मीन्स विथ इंक्रीजिंग मेरिटल स्टेटस, अगर मेरिट मेरिटल स्टेटस ज़्यादा होगा तो इनकम कम रहेगा. लेवल ऑफ एजुकेशन में बढ़ रहा है, अगर लेवल में एजुकेशन में बढ़ा, अगर बढ़ेगा वन यूनिट चेंजेस इन लेवल ऑफ एजुकेशन. हम नहीं बोल रहे हैं कि एक क्लास में, वन यूनिट चेंजेस इन लेवल ऑफ एजुकेशन, देयर विल बी हाउ मच चेंज, 0.17% आपका चेंज होगा. मतलब ये कि पहले 29% चेंजेस होगा मंथ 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 में. Excuse me, sir. Sir. Sahul, sir. Sir has left. Sir has joined. Hello. Yes. Yes, so, unfortunately it has disconnected. So ऐसा इंटरप्रीट होगा तो आपका जो है एस मंथ ऑफ मंथ विथ सर्विसेज एंड लेवल ऑफ एजुकेशन आर सिग्निफिकेंट एट 1% लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस, वर एज मेरिटल स्टेटस इज सिग्निफिकेंट एट 0.5%. आर यू गेटिंग माई पॉइंट? बट दिस मॉडल इज नॉट फिट इन टू, अगर सिग्निफिकेंट ज़्यादा ये है बट इट इज नॉट फिट इन टू रिग्रेशन मॉडल, बिकॉज आपका टोटल मॉडल जो है इट इज एक्सप्लेनिंग ओनली 14%. तो 14% में मतलब आप जो वेरिएबल लिए हो, जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल आर नॉट सफिशियंट टू एक्सप्लेन द फार्मर इनकम. उसके चार जो क्या द फोर वेरिएबल के अलावा और कुछ वेरिएबल है जो आपका अबाउट, अगर 15% ये एक्सप्लेन कर रहा है तो 85% वेरिएबल को यू हैव नॉट
यूज, समझ में आया? तो इसी के हिसाब से हम यूज कर सकते हैं. सर, सो व्हाट शुड बी द परसेंट ऑफ आर स्क्वायर टू एक्सेप्ट इट? आर स्क्वायर मिनिमम इट शुड बी 40% होना चाहिए, 0.4 से ज्यादा होना चाहिए. ये जो आर स्क्वायर जो होना चाहिए 0.40 से ज्यादा होना चाहिए. Okay, sir. And sir, is there any limitation that the variable should be yes or no or other response? Like, no. You may add as many as variable. But इसीलिए बोलते हैं ना, आपका study में अगर literature review किए हो, अगर इसीलिए literature review जरूरी है, जो variable जो identify करते हैं, तो मान लो आपका 50 variable you have taken. फैक्टर एनालिसिस में जब पढ़ोगे तो उसमें आपको बताएंगे. मान लो अब यू हैव टेकन द 50 वेरिएबल. 50 वेरिएबल में आपका 15 वेरिएबल ऐसा है जो कि आपका 90% एक्सप्लेन कर रहा है स्टडी को. तो देयर इज नो नीड टू स्टडी अदर 35 वेरिएबल. जरूरत है क्या? अगर 15 वेरिएबल में अगर 90% आपका स्टडीज कंप्लीट हो रहा है तो देयर इज नो नीड टू टेक अदर 35 वेरिएबल. उसका कोई जरूरत नहीं है. इसीलिए प्रॉब्लम होता है, हम क्वेश्चनर इतना लंबा कर देते हैं विदाउट एनी वैलिडिटीज, विदाउट प्रॉपर लिटरेचर रिव्यू. तो इसमें देखना कि स्टूडेंट 37 स्टेटमेंट लिए होंगे और एक्सप्लेन कर रहा है 21%. दैट मींस द वेरिएबल दैट यू हैव आइडेंटिफाई फॉर योर स्टडी इज नॉट फीड इनटू योर डिपेंडेंट वेरिएबल. योर डिपेंडेंट वेरिएबल को एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे हैं. अगर डिपेंडेंट वेरिएबल को एक्सप्लेन मिनिमम 40% नहीं करेगा तो स्टडी विल नॉट बी कंसिडर एज ए वैलिड वन. ओके सर, कल भी सर क्लास ले रहे हैं, सर की ही क्लास है कंटिन्यू. सर इज टेकिंग टू क्लास कंटिन्यू. सो आई थिंक नाउ वी शुड बी इन द सेशन. सो जस्ट आई वुड लाइक टू इनवाइट टू प्रोफेसर आशा राज पुरोहित मैडम फॉर द फॉर्मल वोट ऑफ थैंक्स. Before this, I would like to request to Sakshi ma'am, if possible, then send the attendance sheet in the chat box. Okay. Asa madam. Haan, yes sir. Haan, Sakshi, will get. Asa madam, can you listen us? Asa madam. So that attendance form is not opening. हाँ साक्षी, एक बार फिर से सेंड कर दो. सो दे आई थिंक अटेंडेंस शीट नॉट वर्किंग सर. वोट ऑफ थैंक्स. ओके सर. सो थैंक यू सर फॉर दिस प्रोडक्टिव सेशन. एंड ऑनेस्टली आई एम वेरी much unknown about the topic, so but from today I know where to perform the parametric or non-parametric and also to clean the variables and how to as I have performed. So I've learned a lot and hope so the other students also. And thank you for this wonderful session. Thank you sir. Sir, attendance should open nahi ho raha hai. Okay, 1 minute. Sakshi, can you listen us? Yes, sir, attendance open nahi ho rahe hain. Ma'am, phir se try kijiye, open ho raha hoga. Maine apne side se accept kiya. Second time bhi send ke usme bhi open nahi ho raha hai. Ek minute, Sakshi, ye bata raha hai, you need permission. Haan, maine yes ki hui hai permission, accepting response. Nahi, main bhi open kar raha hu, ye nahi ho raha. ज्ञान को हम अपने तक सीमित नहीं रखेंगे, इसको ब्रॉड टर्म में ले जाकर कोशिश करेंगे पूरी. ठीक है, थैंक यू सो मच. ओपन नहीं हो रहा है. One minute रुकिए, साक्षी try कर रही है अभी. Okay सर, आराम से. अच्छा जी का response मुझे आ चुका है, आप लोग फिर से try कीजिए. हाँ मैं भी कर रहा हूँ.
स्टडाइंग वाइन एक बार आप फिर से करिए फिर देखते अभी जो लिंक गई है उससे देखिए उसमें भी यू नीड परमिशन ही दिखा रहा है मैम नहीं नहीं अभी ये न्यू वाली है जस्ट अभी जस्ट यस न्यू वन इज आल्सो शोइंग सेम इंफॉर्मेशन आई नीड चेक इट नेट वाले तो न्यू वाले में न्यू वाले में भी वही प्रॉब्लम दिखा रहा है नेट योर यू नीड परमिशन न्यू वाले में भी वही प्रॉब्लम दिखा रहा है ये मुझे दो रिस्पोंसेस भी आ चुके हैं कैसे हो रहा है ये नहीं एक बार मेरे व्हाट्सएप में आप भेजिए मैं देख रहा हूं एक मिनट जी